sufficiency. Data sufficiency is not a different topic. It is actually a different type of question that can be made on any topic of quant or LR or DI. Not DI, but DI भी बन सकता, but then मैंने किसी exam में देखा नहीं है. On quant and logical reasoning. ठीक है. The question type is as given on your screen. So the direction of the questions in general is each of the questions is followed by two statements, statement one and statement two. Mark your answer as A if the question can be answered using statement one alone, but not using statement two alone. B if the question can be answered using statement two alone, but not using statement one alone. C if the question can be answered using both the statements together, but cannot be answered using either statements alone. D if the question can be answered using either of the statements independently. And E if the question cannot be answered even if both the statements are combined. ठीक है. So एक काम करते हैं अपन, एक बार कुछ questions देखते हैं. ठीक है, तुमको एक बार idea आ जाएगा. So let's say यहाँ पर जो first question है, ठीक है, find the value of A. There are two statements given. So जो question है, the find the value of A, उसके ऊपर पहला statement AX is equal to BX. ठीक है. Can you answer the question based on only statement one? If not, can you answer the question based on only statement two? ठीक है. अगर ये दोनों से नहीं हो रहा है तो कैन यू आंसर द स्टेटमेंट क्वेश्चन यूजिंग बोथ द स्टेटमेंट्स टुगेदर या इधर ऑफ द स्टेटमेंट्स या कुछ भी कर लो, इस क्वेश्चन का आंसर तुम नहीं ला सकते. दैट इज द जनरल टाइप ऑफ क्वेश्चन. ठीक है, ऑफ डेटा सफिशिएंसी. तो यहां पर कुछ और क्वेश्चन है. सेकेंड वन इज फाइंड द वैल्यू ऑफ ए, थर्ड वन इज फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स. ठीक है, यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया हुआ है. फोर्थ में भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया है. फिफ्थ में देयर इज समथिंग इंटरेस्टिंग हैपनिंग. ठीक है, बाकी सारे क्वेश्चंस में इट वाज ओनली अबाउट फाइंड द वैल्यू ऑफ ए और फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स. फिफ्थ क्वेश्चन में देयर इज सम एडिशनल इन्फॉर्मेशन गिवन इन द क्वेश्चन इटसेल्फ. इट सेज इफ एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स इज इक्वल टू जीरो, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स. एंड नाउ देयर आर टू स्टेटमेंट्स, राइट? ओके, सो लगभग समझ में आ गया कि क्या करना है अपने को. ठीक है, so to make this a little more clear, what we'll do is ये जो instructions है उसको अपन एक अलग format में लिख के रखते हैं, so that we don't need to remember it every time. ठीक है, so okay, so the general format of data sufficiency is there is either a question followed by two statements, statement one and statement two, or there is some information and a question followed by statement one and statement two. ठीक है, जैसे हमने question number one, two, three, four में देखा directly question था. Question number five में हमने देखा कि there was some information given and then there was a question followed by statement one and statement two. ठीक है, अभी ये वाली जो instructions है, if the question can be answered using statement one alone but not using statement two alone. So let us say you can answer the question using statement one, but you cannot answer the question using statement two. In that case, with this set of instruction, we'll mark the answer as option A. Barabar? B, if the question can be answered using statement two alone, but not using statement one alone. So humne question padha, theek hai? We tried to answer the question using statement one alone, lekin one alone se nahi ho raha hai. Then we tried to answer the question using statement two alone, or two alone se answer aa raha hai. In that case, with this set of instruction, we'll mark the answer option as option B. ठीक है, C क्या कहता है? If the question can be answered using both the statements together, but cannot be answered using either of the statements alone. मतलब statement one से भी answer नहीं आ रहा है, statement two से भी answer नहीं आ रहा है. दोनों statement को जब combine किया one and two, ठीक है, in that case we are able to answer the question. In that case, with this set of instruction, we'll mark the answer option as C. D कहता है, if the question can be answered using either of the statements independently, ठीक है, statement one से भी अपन answer कर सकते हैं, statement two से भी answer कर सकते हैं, ठीक है, so in that case it is one or two. In that case, we will mark the answer option as D. Understood the difference between one and two and one or two, right? And E option कहता है, if the question cannot be answered even if both the statements are combined. ठीक है, जिसका मतलब इवन इफ बोथ द स्टेटमेंट्स आर कंबाइंड, मतलब स्टेटमेंट वन अलोन से तो नहीं हो रहा है, स्टेटमेंट टू अलोन से भी नहीं हो रहा है, इन दोनों को जब कंबाइन किया वन एंड टू. ठीक है, वन एंड टू तो भी नहीं आ रहा है. इन दैट केस वी विल मार्क द आंसर ऑप्शन एज ई.
ठीक है, ये समझा? सो वन अलोन ए, टू अलोन बी, वन एंड टू टुगेदर सी, वन और टू डी, एंड किसी से भी नहीं हो रहा है, वन से भी नहीं, टू से भी नहीं, टुगेदर से भी नहीं. सो इन दैट केस विल मार्क द आंसर ऑप्शन एज ई. ठीक है, एवरीवन अंडरस्टूड दिस? ओके, सो जस्ट टेल मी इन द चैट इफ यू आर एबल टू अंडरस्टैंड सो फार, यस और नो. All right. So we'll go to the questions, but before the questions, obviously there is some prerequisite required for this topic. ठीक है, मैंने यहाँ पर बहुत ही basic questions लेके रखे हैं. ठीक है, so if I look at the first eight questions are on quants, जिसमें I've used the topics simultaneous equations. Quadratic equations. And basics of geometry, जिसमें we are talking specifically about triangles. ठीक है, so I'll just show you which questions are for what. So if I look at the first question, it is based on simultaneous equation. Second question again simultaneous equation. Third question would need some idea of quadratic equations. Fourth requires quadratic equation का थोड़ा idea. Fifth also quadratic equations. Sixth quadratic equations. Seventh question is about right angle triangle. Eighth question is also about right angle triangle. ठीक है, so इसके बारे में अगर तुमको already पता है, very good. अगर नहीं पता है तो बहुत ही basic चीज है, मैं अभी फटाफट बता देता हूं. ठीक है, so in any triangle, what is the sum of measures of all the angles in the triangle? It is 180 degrees, बराबर. So एक चीज अपने को पता होनी चाहिए, sum of all interior angles in a triangle is 180 degrees. And second, what is a right angle triangle? A right angle triangle is a triangle in which one of the angles is 90 degrees. ठीक है, right angle triangle मतलब one angle is equal to 90 degrees and the other two angles are complementary. मतलब बाकी दोनों का मिला के सम 90 degrees होगा, तभी जाके total 180 degrees होगा, right? दूसरी बात, what is an isosceles triangle? Isosceles triangle is a triangle where two sides are equal and hence angles opposite to those two sides are also equal, जिसको हम लोग base angles कहते हैं. ठीक है, तो अगर एक ट्राइंगल है जिसमें लेट अस से ये वाली साइड और ये वाली साइड ये दोनों इक्वल है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये दोनों इक्वल हो जाएंगे. दैट्स एन आइसोसेलेस ट्राइंगल. ठीक है, दैट्स ऑल द नॉलेज ऑफ ज्योमेट्री दैट यू नीड फॉर दिस पर्टिकुलर सेशन आज का. ठीक है, इसके बाद में ज्योमेट्री में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो जब ज्योमेट्री हो जाएगा उसके बाद तुम सॉल्व कर पाओगे, बट फिलहाल आज के सेशन के लिए दिस इज ऑल इज रिक्वायर्ड. ठीक है, ये तुमको पता होना चाहिए. ठीक है, नेक्स्ट लेट्स टॉक अबाउट simultaneous equations. So simultaneous equations ke liye, let me take one example. So let us say I tell you 3x plus 5y is equal to, let us say 5, and let us say 7x plus 8y, ठीक है, is equal to, let us say 19. Just a minute. Is it right? Right. ठीक है. Now if I ask you to find the values of x and y, ठीक है, how do you find it? ठीक है, वैसे देखा जाए तो
3x plus 5y is equal to 5. अपन ने स्कूल में एक चीज की थी, अपन ने ग्राफ से सॉल्व किया था कि 3x plus 5y की एक लाइन बनती है, 7x plus 8y की एक लाइन बनती है, ये दोनों लाइंस जहां पर इंटरसेक्ट होती है, दैट इज द पॉइंट विच साइमल्टेनियसली सैटिस्फाइज बोथ द इक्वेशंस. ठीक है, इसीलिए इसको साइमल्टेनियस इक्वेशंस कहते हैं. नाउ इफ यू वांट टू सॉल्व इट, इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना होता है, अपने को एक एक करके वेरिएबल्स एलिमिनेट करने होते हैं. ठीक है, सो लेट अस से इफ आई वांट टू एलिमिनेट x, दैट मींस आई वांट y, तो x का जो कोफिशियंट है, ये जो 3 है उसको x कोफिशियंट कहते हैं, ये जो 7 है उसको x कोफिशियंट कहते हैं. ठीक है, वो कोफिशियंट दोनों इक्वेशंस में इक्वल कर दो एंड देन यू कैन सिंपली सबट्रैक्ट. राइट, सो 3 और 7 ऐसी कोई वैल्यू लो जो 3 और 7 दोनों के टेबल में आती है. ठीक है, जैसे कि 21. सो अगर इक्वेशन 1 को, एंटायर इक्वेशन को हम लोग 7 से मल्टीप्लाई कर दें, तो ये वाला इक्वेशन क्या हो जाएगा, 21x प्लस 35y इज इक्वल टू 35. ठीक है, सो इफ यू मल्टीप्लाई, इफ यू परफॉर्म द सेम मैथमेटिकल ऑपरेशन ऑन लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड, द इक्वेशन इज स्टिल बैलेंस्ड. सो लेफ्ट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर दिया 7 से, तो राइट हैंड साइड में भी 7 से मल्टीप्लाई कर दिया. सिमिलरली इक्वेशन 2 को इफ यू मल्टीप्लाइड बाय 3, तो ये हो जाएगा 21x प्लस 24y इज इक्वल टू 19 × 3 = 57. एंड नाउ इफ यू सब्ट्रैक्ट इक्वेशन 1 माइनस इक्वेशन 2, ठीक है, और रादर अगर इसको अगर अपन ने भी इक्वेशन 1 बोला है, ठीक है, और ये नीचे वाला इक्वेशन 2 है, तो इसको मैं नाम दे देता हूं फिलहाल 3 एंड इसको नाम दे देता हूं 4. वैसे देखा जाए तो 3 एंड 1 सेम है, 2 एंड 4 सेम है, बट ठीक है, अभी फिलहाल अपन ने 3 और 4 अगर नाम दे भी दिया, तो इफ वी सब्ट्रैक्ट, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 21x माइनस 21x सब्ट्रैक्ट हो जाएगा. ठीक है, यहाँ पे माइनस साइन हो जाएगी, यहाँ पे माइनस साइन हो जाएगी. 35 माइनस 24 इज 11y इज इक्वल टू 35 माइनस 57 इज माइनस 22. देयरफॉर वी कैन से y is equal to minus 2. Now substitute y is equal to minus 2 in any of the equations. Let us say I substitute it in equation 1. Okay? So substituting y is equal to minus 2 in equation 1, we get 3x plus 5 times minus 2 is equal to 5. ठीक है, so 5 times minus 2 is minus 10, minus 10 right hand side पे जाएगा, मतलब 3x minus 10 अगर 5 है, we want to isolate x, तो x को isolate करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले minus 10 को हटाना पड़ेगा, minus 10 को हटाना पड़ेगा, मतलब दोनों side पे अगर अपन 10 add कर देते हैं, ठीक है, तो ये वाला left hand side से 10 चला जाएगा. ठीक है, तो दोनों side अगर 10 add कर दिया, तो 3x plus 0 which is 3x is equal to 5 प्लस 10. इसी को अपन कहते हैं कि बॉस यहां से अगर इसको यहां पर लेके गए तो माइनस साइन प्लस साइन हो जाती है. वो एक्चुअली क्या हो रहा है वो समझ में आया. सो बेसिकली व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर एडिंग 10 ऑन बोथ साइड्स. सो व्हेन वी ऐड 10 ऑन बोथ साइड्स द इक्वेशन इज स्टिल बैलेंस्ड. राइट, सो इफ द इक्वेशन इज स्टिल बैलेंस्ड वी विल गेट 3x इज इक्वल टू 15. एंड नाउ इफ 3x इज इक्वल टू 15 आई वांट टू आइसोलेट x, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, अपने को 3 से डिवाइड करना पड़ेगा. तो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय 3, ठीक है, वी गेट 3x बाय 3 विच इज x इज इक्वल टू 15 बाय 3 विच इज इक्वल टू 5. सो इसी को अपन कहते हैं कि बस ये 3 को अगर अपन यहां पे लेके जाएंगे तो यहां पे मल्टीप्लिकेशन में, तो राइट हैंड साइड पे जाके डिवीजन में हो जाएगा. राइट, ये समझा सबको? ठीक है, मेरे को चैट में एक बार यस और नो बोलो. दिस इज साइमल्टेनियस इक्वेशन, हाउ वी सॉल्व साइमल्टेनियस, जस्ट अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ हाउ वी सॉल्व साइमल्टेनियस इक्वेशंस. ये अगर समझ में आया तो चैट में मेरे को लिख के बताओ. All right. So this was about simultaneous equations. Let's now talk about quadratic equations. Quadratic equations में जहाँ यहाँ पर जो questions हैं, they are primarily about finding the roots of a quadratic equations. ठीक है, जैसे question number 5 है, question number 3, 4 है. ठीक है, तो उसके लिए we'll take a small example. Let us say, I say x square
माइनस 5x प्लस 6 इक्वल्स टू 0, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन मतलब ऐसा इक्वेशन जिसके दो रूट्स होते हैं, दो सॉल्यूशंस होते हैं, ठीक है। तो x की ऐसी कौन सी दो वैल्यूज है जिसपे x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 इज इक्वल टू 0, ठीक है। तो इसको अपन कैसे सॉल्व करते हैं, यू नीड टू थिंक ऑफ टू वैल्यूज सच दैट देयर प्रोडक्ट प्रोडक्ट इक्वल्स टू, यहां पे जो कांस्टेंट टर्म है प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट इज इक्वल टू 6 ले लेंगे, एंड देयर सम इज इक्वल टू, सम में अपन क्या लेंगे, कोफिशिएंट ऑफ x। तो स्कूल में ऐसे किया था, सम इज इक्वल टू माइनस 5, राइट। सो ऐसी दो वैल्यूज सोचो जिनका प्रोडक्ट 6 हो और सम माइनस 5 हो। तो ऐसी दो वैल्यूज है माइनस 3 एंड माइनस 2, ठीक है, सिंपल है, ठीक है। 6 प्रोडक्ट है तो 1 6 2 3 माइनस 1 माइनस 6 या माइनस 2 माइनस 3, इनमें से ही हो सकता है। सो माइनस 2 एंड माइनस 3 का सम इज माइनस 5। तो इसको अगर अपन सॉल्व करेंगे तो स्प्लिट माइनस 5x एज माइनस 2x प्लस माइनस 3x। सो व्हाट डू वी डू इज x स्क्वायर माइनस 2x माइनस 3x, ये हो गया माइनस 5x प्लस 6 इज इक्वल टू 0, ठीक है। तो यहां पर वील टेक x कॉमन, सो x टाइम्स x माइनस 2, यहां पर वील टेक माइनस 3 कॉमन, माइनस 3 टाइम्स x माइनस 2 इज इक्वल टू 0, ठीक है। तो जैसे लॉ ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसी हिसाब से यहां पर अगर x माइनस 2 एंड x माइनस 2 अगर कॉमन ले लेंगे अपन, सो x माइनस 2 टाइम्स ये x और ये माइनस 3 इज इक्वल टू 0। सो इफ प्रोडक्ट ऑफ टू वैल्यूज इज 0 देन एटलीस्ट वन ऑफ देम शुड बी 0। सो हियर वी विल से either x minus 2 is equal to 0 or x minus 3 is equal to 0, ठीक है। So if x minus 2 is equal to 0, therefore we can say x is equal to 2 or x is equal to 3, ठीक है। ऐसा अपन स्कूल में करते थे क्योंकि स्कूल में अपने को स्टेप्स के मार्क्स होते थे, ठीक है। अब जो एग्जाम है उसमें स्टेप्स के मार्क्स नहीं है, तो यहां पर अपन एक छोटा सा चेंज करेंगे। छोटा सा चेंज क्या है, व्हेन वी थिंक ऑफ टू वैल्यूज, ठीक है, व्हाइल सॉल्विंग दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन, व्हेन वी थिंक ऑफ टू वैल्यूज सच दैट द प्रोडक्ट इज 6, यहां तक के ठीक है, बट सम को माइनस 5 लेने की जगह, ठीक है, यहां पर जो भी कोफिशियंट है उसको निगेट कर दो। यहां पर माइनस 5 है तो सम इज इक्वल टू माइनस 5 की जगह टेक द सम एज माइनस ऑफ माइनस 5 विच इज प्लस 5। तो ऐसी दो वैल्यूज सोचो जिनका प्रोडक्ट 6 हो और उनका सम प्लस 5 हो, ऐसी दो वैल्यूज मिलेगी स्ट्रेट अवे 2 एंड 3। सो वी विल सेव ऑन दिस एंटायर पार्ट, ठीक है, ये सब लिखने की जरूरत नहीं, अपने को डायरेक्टली आंसर मिलेगा, ये बात समझ में आई। सो अच्छा, इसमें और भी वेरिएशन है, लेट अस से 2x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 3 होता तो क्या होता, वो अपन क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर में देखेंगे। आज के लिए इतना, ठीक है, आज के लिए अपने को जो कॉन्सेप्ट है ऑन क्वाड्रेटिक इक्वेशन उसके ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करना है, अपने को डेटा सफिशिएंसी पे फोकस करना है, ठीक है। तो प्राइमरीली इतना नॉलेज अगर तुम्हारे पास है तो वो मेरे लिए काफी है, ठीक है। ये समझा सबको, टू फाइंड द रूट्स ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, अगर यहां पर लेट अस से x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 इक्वल टू 0 की जगह लेट अस से होता x स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6 इक्वल टू 0, तो हियर वी वुड हैव थॉट ऑफ टू वैल्यूज जिनका प्रोडक्ट इज 6 एंड देयर सम इज माइनस 5। अगर यहां पर होता x square plus 7x plus 12 is equal to 0, तो यहां पर ऐसे दो वैल्यूज जिनका प्रोडक्ट 12 हो और सम माइनस 7 हो तो वो अपने को माइनस 4 माइनस 3 मिल जाएंगे, एंड सो ऑन। ये समझा, ठीक है, एवरीवन अंडरस्टूड हाउ टू फाइंड रूट्स ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जस्ट चैट में मेरे को बताओ यस और नो, और इफ यू वांट मी टू रिपीट एनी पार्ट। All right. ठीक है, सो नाउ व्हाट वी विल डू इज जस्ट
So for your reference, I'll put this thing over here and we'll look at questions one by one. ठीक है, सो इंस्ट्रक्शंस भी सबको समझ में आ गए, साइमल्टेनियस सॉल्व करना भी आ गया, क्वाड्रेटिक सॉल्व करना भी आ गया, ज्योमेट्री के बेसिक्स भी आ गए. दैट्स ऑल दैट आई नीड फॉर टुडेज टॉपिक. ठीक है, अपने रेफरेंस के लिए ये वाली चिट्ठी यहां पर लगाई है मैंने. ठीक है, सो अगर द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड यूजिंग स्टेटमेंट वन अलोन तो ए, टू अलोन तो बी, दोनों को मिला के ही आंसर आएगा, अकेले से नहीं आएगा तो सी, दोनों से इंडिविजुअली आ जाएगा तो डी, एंड अगर दोनों को मिला के भी नहीं आएगा, इंडिविजुअल भी नहीं, दोनों को मिला के भी नहीं, ठीक है, इन दैट केस विल मार्क द आंसर ऑप्शन एज ई. ठीक है, नाउ व्हाट आई वांट फ्रॉम यू इज टेक वन मिनट एंड फर्स्ट वाला क्वेश्चन तुम सॉल्व करो, बट बिफोर दैट आई विल गिव यू अ डिस्क्लेमर. डेटा सफिशियंसी बाय फार इज द लीस्ट एक्यूरेसी टॉपिक इन एनी एंट्रेंस एग्जाम, जिसमें भी एप्टीट्यूड है और जिसमें डेटा सफिशियंसी है. तो क्वांट सेक्शन या एलआर सेक्शन में अगर डेटा सफिशियंसी है तो सबसे कम एक्यूरेसी इस टॉपिक में होती है. ठीक है, ये टॉपिक डिफिकल्ट नहीं है, ये टॉपिक डिसेप्टिव है. ठीक है, जैसे वर्बल में ग्रामर होता है, अपन फटाफट सॉल्व करते और फटाफट रॉन्ग हो जाते हैं. ठीक है, तो यहां पर भी लोग फटाफट सॉल्व करते और फटाफट रॉन्ग हो जाते हैं. सो आई एम गिविंग यू दैट डिस्क्लेमर. ठीक है, पहले से ही बता रहा हूं कि यहां पर लोग बहुत रॉन्ग होते हैं. ठीक है, और रॉन्ग क्यों होता है वो आज अपन समझेंगे, बट फिलहाल अपन ट्राई करेंगे ये वाले जो क्वेश्चन है जो इतने ईजी दिखते हैं, ठीक है, वो लोगों के रॉन्ग अगर होते हैं तो क्यों होते हैं. So first question says find the value of a, ax is equal to bx, b is equal to 5. ये तुम्हारी बुक में डेटा सफिशियंसी के second page पे होंगे. ठीक है, so try this question with this set of instruction and chat में अपना answer लिखो, a b c d या e तुम्हारा answer क्या आया. ठीक है, I'll give you 1 minute. ठीक है, question बड़ा simple है, फटाफट हो जाएगा. ठीक है, right होगा या wrong होगा अपन बाद में देखेंगे, but 1 minute के अंदर ये वाला question solve करके मेरे को बताओ. Okay, सबके आंसर्स आ गए. So I have 24. किसका किसका आंसर नहीं आया? Okay, जिसने भी आंसर टाइप नहीं किया, just unmute yourself और मेरे को पूछो एक बार तुमको क्या डाउट आ रहा है. Okay, सिद्धार्थ का भी आंसर आया सी. आयुष का भी आंसर आ गया सी. भक्ति के भी आंसर आ गया सी. फिर तुम्हारा सच्ची में आंसर सी आया या तुम ऊपर सब लोग सी लिख रहे हो तो तुम लोग भी सी लिख रहे हो? लेट मी जस्ट आस्क वन ऑफ यू. ठीक है,
let's say Hansika Jhawar. Hansika? Yes, sir. तेरा आंसर वाकई में सी आया या ऊपर सब लोग सी लिख रहे थे इसलिए तूने सी मार्क कर दिया? नहीं सर, सी आया है। सी क्यों आया वैसे? सर, क्योंकि उसकी वैल्यू नहीं निकल रही है। फर्स्ट स्टेटमेंट से नहीं आ रही है, सेकंड स्टेटमेंट से भी नहीं आ रही है, और दोनों को मिला के वैल्यू आ रही है। हाँ, नहीं आ रही है। दोनों मिला के भी नहीं आ रही है? नहीं। तो दोनों मिला के भी नहीं आ रही, तो इंस्ट्रक्शंस देखो एक बार। बाजू में देखो, येलो में नोट पे डाल के रखा है। अगर वन अलोन से आंसर आ रहा है, टू से नहीं आ रहा है तो ए, वन से नहीं आ रहा है, टू से आ रहा है तो बी, दोनों से इंडिविजुअली नहीं आ रहा लेकिन दोनों को मिला के आंसर आ रहा है तो सी, ठीक है। दोनों से इंडिपेंडेंटली नहीं सर, दोनों को मिला के आ रहा है। ए इज इक्वल टू फाइव, एक्स इज इक्वल टू, ए इज इक्वल टू फाइव आ रहा है, ठीक है। हाँ, ओके, ऑलराइट, इज इट राइट? बता दू मैंने ऑलरेडी डिस्क्लेमर दिया था वैसे कि फटाफट सब लोग रॉन्ग हो जाओगे, ठीक है। सब लोग रॉन्ग है, ठीक है। इतना इजी दिखने वाला क्वेश्चन भी सब लोग रॉन्ग है, और क्यों रॉन्ग है वो अपन अभी समझेंगे, ठीक है। थैंक्स अंशिका। फॉर दिस लेट्स कम बैक टू द इंस्ट्रक्शंस एंड लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड द इंस्ट्रक्शंस इन अ ग्रेटर डेप्थ, ठीक है। इंस्ट्रक्शन कहता है इफ द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड यूजिंग स्टेटमेंट वन अलोन बट नॉट यूजिंग स्टेटमेंट टू अलोन, देन मार्क ए, ठीक है। ये इंस्ट्रक्शंस अपन ने देख लिए। अब उसके बाद अगले पेज वहां पर नीचे में तुमको तुम्हारी बुक में You'll find rules for data sufficiency. ये rules ऐसा नहीं है कि मैंने छुपा के रखे थे, ठीक है। ये rules basically इसी instructions को समझने के rules हैं, ठीक है। ये वाले instructions तुमको कितने अच्छे से समझे, ठीक है। I've divided the rules into 7 heads. Let's understand these rules one by one. कुछ rules अपन समझेंगे और कुछ rules जब question उस तरह का आएगा तो उस वक्त अपन समझेंगे। तो पहला जो rule है उसका ये वाले question के साथ कोई लेना देना नहीं है, but then still it's a good to know information. ठीक है, पहला रूल है रिगार्डिंग इंस्ट्रक्शंस। द रूल सेज दैट ऑलवेज व्हाइल सॉल्विंग क्वेश्चंस ऑन डेटा सफिशिएंसी रीड द इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, ठीक है, रीड द इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, दे मे नॉट बी द सेम ऑलवेज। What do I mean by that? यहां पर हमने लिया कि फर्स्ट से अगर आंसर आ रहा है, टू से नहीं आ रहा है तो ए, टू से आंसर आ रहा है, वन से नहीं आ रहा है तो बी, ठीक है। वन और टू दोनों से इंडिपेंडेंटली नहीं आ रहा है लेकिन दोनों को मिला के आ रहा है तो सी, वन और टू दोनों से इंडिपेंडेंटली आ रहा है तो डी, एंड कुछ भी कर लो और नहीं आ रहा है तो ई, ठीक है। जरूरी नहीं है कि एग्जाम में यही वाले इंस्ट्रक्शन हो, ठीक है। एग्जाम में ये वाले इंस्ट्रक्शन जंबल होके भी आ सकते हैं, जैसे The question can be answered if the question can be answered using statement one alone but not two alone, then mark the answer option as C बोल देंगे, ठीक है। Two alone but not one alone, let us say D है, ठीक है। The question cannot be answered, let us say A है, ठीक है। The question can be answered using either of the statements, let us say E है, ठीक है, and so on. So they can jumble the statements, jumble the options. और जैसे कुछ exams होती है जिसमें चार ही options होते हैं, कुछ exam में पांच options होते हैं, ठीक है। अगर चार ऑप्शंस है तो उसमें अपन यहाँ पर क्या कर सकते हैं? सो लेट अस से द इंस्ट्रक्शंस वुड बी ऑफ द टाइप मार्क द आंसर ऑप्शन एज ए इफ द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड यूजिंग एग्जैक्टली वन ऑफ द टू स्टेटमेंट्स, जिसका मतलब मैंने क्या किया, अपने जो ऑप्शंस थे ए और बी उस दोनों उन दोनों को मर्ज करके एक स्टेटमेंट बना दिया, एक ऑप्शन बना दिया, ये समझा सबको, ठीक है। सो ऐसे कुछ भी वो लोग कर सकते हैं, या तो फिर पांच में से एक ऑप्शन ही हटा देंगे, लेट अस से अपने हिसाब से जो ऑप्शन ई है वो हटा दिया उन्होंने, ठीक है। उन्होंने बोला आंसर तो आ रहा है, तुम बताओ वन अलोन से आ रहा है, टू अलोन से आ रहा है, दोनों से इंडिपेंडेंटली आ रहा है या दोनों को मिला के आ रहा है, ठीक है। या तो उन्होंने ऑप्शन डी हटा दिया कि इंडिपेंडेंटली तो नहीं आ रहा, तुम बताओ वन अलोन से आ रहा है, टू अलोन से आ रहा है या दोनों को मिला के आ रहा है या नहीं जा रहा है, ठीक है। दे कैन डू एनी ऑफ दीज थिंग्स। सो जो भी इंस्ट्रक्शन है वो ध्यान से पढ़ो, ठीक है। वैसे क्वेश्चन देख के अपने को समझ में आ जाएगा डेटा सफिशियंसी का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इंस्ट्रक्शन अगर अपन पढ़ते तो वी आर ऑब्लाइज टू रिमेंबर द इंस्ट्रक्शन, तो वो करने की जगह जैसे अपन क्वेश्चन सॉल्व कर देखते हैं, ठीक है। इंस्ट्रक्शंस को अपन थोड़ा बाद में देखेंगे, अपने को समझ में आ जाएगा डेटा सफिशिएंसी का क्वेश्चन है। तो स्टेटमेंट वन पे अपन देखेंगे, स्टेटमेंट वन अलोन पे टिक या क्रॉस जो भी है, ठीक है, टिक और क्रॉस वो लगा दो। स्टेटमेंट टू पे टिक या क्रॉस लगा दो, ठीक है। अगर दोनों पे क्रॉस है तो कंबाइन भी करके देख लिया,
उस पर टिक या क्रॉस लगा दो, उसके बाद जो फाइनली तुम्हारा आंसर है उसके हिसाब से बाद में इंस्ट्रक्शंस पढ़ो कि मेरा ये आंसर आ रहा है वो इंस्ट्रक्शंस में कौन से सेट पे मैच होता है. सो दैट वे इज यू नीड नॉट रिमेंबर द इंस्ट्रक्शंस. ठीक है, डेटा सफिशिएंसी का एक बार अपन क्वेश्चन आइडेंटिफाई कर लिया, उसके बाद यही ड्रिल है. राइट, ओके. सो ये हुआ पहला रूल, ठीक है, जिसका ये वाले क्वेश्चन से लेना देना नहीं है, बट देन इन जनरल डेटा सफिशिएंसी के साथ लेना देना है. राइट, सो रीड द इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, दे मे नॉट बी द सेम ऑलवेज. ठीक है, तुम्हारे पास अगर बुक है, वर्कबुक है, तो उसमें ये वाला रूल नंबर 1 नोट डाउन कर लो, रीड द इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, दे मे नॉट बी द सेम ऑलवेज. ठीक है, जिनके पास वर्कबुक नहीं है, ठीक है, जस्ट एक नोटबुक में एक पेज ब्लैंक छोड़ दो, वो वाले पेज में रूल नंबर 1 इंस्ट्रक्शंस, रीड द इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, दे मे नॉट बी द सेम ऑलवेज, ये लिख लो. All right. Now let's look at rule number 2. After checking statement 1 independently, ठीक है? The rule says after तुमने statement 1 देख लिया, उस पे टिक लगाया, क्रॉस हुआ, जो भी है, ठीक है? After checking statement 1 independently, the rule says forget the data given in statement 1 and check statement 2 independently. Forget the data given in statement 1 and now check statement 2 independently. This is also very important. ठीक है, statement 2 analyze करने से पहले statement 1 पे तुमने क्या किया है वो भूलना बहुत जरूरी है, नहीं तो bias आ जाता है. हो सकता है कोई question ऐसा हो जिसमें statement 1 alone से तुम्हारा answer नहीं आ रहा है, ठीक है, लेकिन स्टेटमेंट 1 अलोन में तुमको ऐसा लगा रहा है थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन होता तो आंसर आ जाता, और तुम्हारी नजर गई स्टेटमेंट 2 पे, उसमें वो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, तो तुमने बोला हाँ ठीक है, दोनों को मिला के आंसर ऑप्शन ई वाले सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन के हिसाब से तुमने सी मार्क कर दिया. बट हो सकता है स्टेटमेंट 2 अलोन से भी आंसर आ सकता था, 2 अलोन इतना स्ट्रांग है कि उससे आंसर आ सकता था, तो जबकि ये वाले सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन पे आंसर ऑप्शन होना चाहिए था बी, तुमने आंसर ऑप्शन मार्क किया सी. ठीक है, तो यहां पर ऐसा सर आधा तो किया ना सर, हाफ मार्क्स तो मिलने चाहिए, ऐसा नहीं है. ठीक है, आइदर यू आर राइट और यू आर रॉन्ग, तो ये एंटायरली तुम्हारा रॉन्ग हो जाएगा. ठीक है, इसका ऑपोजिट भी हो सकता है. लेट अस से कि तुमने स्टेटमेंट 1 से एनालाइज किया, आंसर ऑप्शन नहीं आया, 2 से एनालाइज किया, ठीक है ना, ठीक है. So forget the data given in statement 1 and check statement 2 independently. अपन ने केस लिया जहां पर 1 से आंसर नहीं आया और 1 और 2 को तुमने कंबाइन कर दिया डायरेक्टली, ठीक है, तो हो सकता है कि स्टेटमेंट 1 से आंसर नहीं आया, लेकिन स्टेटमेंट 2 को जब तुम एनालाइज कर रहे थे तो सबकॉन्शियसली तुमको ऐसा लग रहा था कि कुछ चीजें गिवन है क्वेश्चन में ऑलरेडी, ठीक है, जिस वजह से तुमको लग रहा था कि स्टेटमेंट 2 अलोन से आंसर आ रहा है, बट एक्चुअली दैट एडिशनल डेटा वॉज द डेटा दैट यू टुक फ्रॉम स्टेटमेंट 1. ठीक है, तो तुमने आंसर ऑप्शन मार्क कर दिया बी, जबकि एक्चुअली आंसर ऑप्शन होना चाहिए था सी, क्योंकि यू हैव एक्चुअली टेकन द डेटा फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 1. तो ये भी हो सकता है. ठीक है, इसीलिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू फॉरगेट द डेटा गिवन इन स्टेटमेंट 1 एंड देन यू चेक स्टेटमेंट 2 इंडिपेंडेंटली. ठीक है, अब ये कैसे करते हैं? ठीक है, स्टूडेंट बोलते हैं सर अभी अभी तो पढ़ा, कैसे भूलेंगे? तो यार जैसे अपना एग्जाम का टाइम आता है, अपन जब जो भी नोट्स रेफर करते हैं उसमें पहला पैराग्राफ पढ़ते हैं, ठीक है, उसको मेमोराइज करते हैं, जो भी करते हैं, ठीक है, उसके बाद जब सेकंड पैराग्राफ पे आते हैं तब तक पहला का पैराग्राफ अपन भूल चुके होते हैं. राइट, यही चीज कॉन्शियसली करनी है. आई जनरली सजेस्ट स्टूडेंट्स कि ये बायस ना आए, इसके लिए व्हाइल सॉल्विंग क्वेश्चंस ऑन डेटा सफिशिएंसी यू रीड द क्वेश्चन विद स्टेटमेंट 1, ठीक है, स्टेटमेंट 2 को हाइड कर दो, सो हाइड स्टेटमेंट 2, ठीक है, उसके बाद जो भी आया स्टेटमेंट 1 पे टिक या क्रॉस आया वो टिक या क्रॉस लगा दो, उसके बाद भूल जाओगे स्टेटमेंट नंबर 1 पे क्या था, तुमने वहां पर तुमको बस ये पता होना चाहिए वहां पे टिक है या क्रॉस है, दैट्स ऑल यू नीड टू नो. ठीक है, उसके बाद रीड द क्वेश्चन अगेन एंड दिस टाइम रीड द क्वेश्चन विद स्टेटमेंट 2. सो व्हेन यू रीड द क्वेश्चन अगेन, सो यू आर वेरी मच श्योर कि क्वेश्चन में इतना ही डेटा दिया था, देयर इज नथिंग एडिशनल. ठीक है, एंड व्हाइल डूइंग दैट जस्ट हाइड स्टेटमेंट 1. ठीक है, सो ऐसा अगर करोगे तो गलतियां करने का चांसेस बहुत कम रहेगा, ये समझा? ठीक है, सो जस्ट नोट दिस डाउन, आफ्टर चेकिंग स्टेटमेंट 1 इंडिपेंडेंटली फॉरगेट द डेटा गिवन इन स्टेटमेंट 1
and check statement 2 independently. Done. Okay, third rule. Third rule kehta hai, if the question can be answered using statement 1 alone, that means 1 se aa raha hai, 2 se nahi aa raha hai. Or using statement 2 alone, matlab 2 se answer aa raha hai, 1 se answer nahi aa raha. Or using either of the statements independently, matlab 1 se bhi aa raha hai, 2 se bhi aa raha hai. Aise cases mein, do not combine the statements. Do not combine the statements. अगर तुम देखोगे तो हमने बोला था अपन combine कब कर रहे थे, जब दोनों पे cross था, right? दोनों पे जब cross था उसी वक्त अपन ने combine किया था, if you remember. ठीक है, just let's see. हाँ, ये देखो अपन ने ऑप्शन सी में और ऑप्शन ई में जहां पे अपन ने कंबाइन किया था, वो कंबाइन क्यों किया था, जब दोनों पे क्रॉस होता है, ठीक है, तो ही कंबाइन करना है. ठीक है, सो यू कंबाइन द स्टेटमेंट्स ओनली इफ देयर इज अ क्रॉस ऑन बोथ द स्टेटमेंट्स, तो ही कंबाइन करना है, नहीं तो नहीं करना है. देखो कॉमन सेंस कहता है कि अगर स्टेटमेंट 1 अलोन से आ रहा है तो 1 और 2 मिला के तो वैसे भी आएगा ना, अनलेस स्टेटमेंट 2 इज कॉन्ट्रडिक्टरी इन डेटा. ठीक है, तो 1 अलोन से आ रहा है तो 1 और 2 से तो वैसे भी आएगा, तो फिर आंसर ऑप्शन क्या मार्क करें, ए या सी? ठीक है, तो आंसर ऑप्शन ए होना चाहिए. ठीक है, सो जस्ट रिमेंबर दिस रूल, डू नॉट कंबाइन द स्टेटमेंट्स इफ देयर इज एटलीस्ट वन टिक. ठीक है, और इन अदर वर्ड्स, यू कंबाइन द स्टेटमेंट्स ओनली इफ देयर इज अ क्रॉस ऑन बोथ द स्टेटमेंट्स. ये समझा? सो इन योर ओन वर्ड्स जस्ट राइट दिस डाउन. ठीक है, कंबाइन द स्टेटमेंट्स ओनली इफ देयर इज अ क्रॉस ऑन बोथ द स्टेटमेंट्स. Done? Okay. Rule number 4 is one of those rules जिसकी वजह से सबसे ज्यादा लोग wrong होते हैं. It's about assumptions. ठीक है? ये rule कहता है कि never make an assumption in data sufficiency. कभी भी assumption मत लो. ठीक है, नोइंगली और अननोइंगली हम लोग सब लोग अजम्पशन करते हैं व्हाइल सॉल्विंग क्वेश्चंस ऑन डेटा सफिशिएंसी. ठीक है, आई विल गिव यू एन एग्जांपल. ओके, लेट्स से ईशा गांधी, बेटा अनम्यूट करो. ईशा गांधी, हाँ ईशा, गिव मी अ नंबर, एनी नंबर, कोई भी एक नंबर बोलो. 12. ओके, all right. Let's say Lavina. Yes, sir. Give me a number, any number. 15. 15. All right. Rishabh Advani. Give me a number, any number. 7. 7. All right. Palash Mukherjee. Give me any number. पलाश मुखर्जी. सर 3.5. कि तुम फिर से बोलो. 3.5. वेरी गुड, वेरी गुड. ठीक है, सो आई गेस अभी तुम लोग एक चीज समझो, मैंने तुमको क्या बोला, गिव मी अ नंबर, एनी नंबर. ठीक है, आई वुड हैव डन दिस जब तक कि कोई नेचुरल नंबर से हटके बात नहीं करता. मैंने क्वेश्चन बोला कि गिव मी अ नंबर, एनी नंबर, अपना दिमाग प्रोसेस करता है गिव मी अ नेचुरल नंबर, राइट? तुमने बोला 12, 15, 7, तब जाके 3.5 आया. किसी ने 0 नहीं बोला, किसी ने -2 नहीं बोला, किसी ने 4.75 नहीं बोला, किसी ने 3 इंटीजर्स 2/7 नहीं बोला. ये सारे नंबर्स है. ठीक है, रूट 8 ये भी नंबर है. ठीक है, ये सारे नंबर्स है. ठीक है, इनफैक्ट 3+2i ये भी एक नंबर है, इमेजिनरी नंबर कहते हैं इसको, राइट? सो इतने सारे नंबर है, अगर नंबर्स का पूरा फैमिली लेंगे तो उसमें नेचुरल नंबर इज अ वेरी वेरी स्मॉल पार्ट.
बट अनोइंगली हमने वो अजम्पशन लिया ना कि गिव मी एनी नंबर, मतलब अपन बाय डिफॉल्ट नेचुरल नंबर पे आ जाते हैं, राइट? सो जिस तरह से ये वाला एग्जांपल मैंने दिया वैसा ही एक एग्जांपल जिसकी वजह से तुम्हारा क्वेश्चन नंबर वन रॉन्ग हुआ है. सो फिलहाल जस्ट मेक दिस नोट. ये वाले नोट का एक सेकेंड पार्ट भी है तो नीचे थोड़ी जगह छोड़ना. नेवर मेक एन अजम्पशन इन डेटा सफिशिएंसी, ठीक है? उसके नीचे बस दो लाइन की जगह छोड़ देना. आई कम बैक टू दिस रूल, ठीक है? नेवर मेक एन अजम्पशन इन डेटा सफिशिएंसी. Now let me tell you what is the assumption that you made because of which you got your first question wrong. Question kehta hai, find the value of A. Theek hai? Tumne bola, statement number one kehta hai, AX is equal to BX. Theek hai? So AX is equal to BX. Tumne X aur X cancel kar diya. Tumne bola A is equal to B. To yahan pe tick lagao ya cross lagao? सबसे पहला क्वेश्चन तो ये बनता है, यहां पे टिक लगाओ या क्रॉस लगाओ? चार्ट पे लिख के भेजो, टिक लगाओ या क्रॉस लगाओ? आदित्य क्रॉस, वैदेही क्रॉस, सिद्धार्थ टिक, ऋषभ टिक, अपेक्षा क्रॉस, लवीना टिक, आकाश टिक, लिविया क्रॉस. ओके, क्रॉस आएगा, ठीक है? यहां पर बोला है फाइंड द वैल्यू ऑफ ए, ठीक है? तो जितने लोग बोल रहे हैं टिक, तुम लोग क्या बोल रहे हो? वैल्यू ऑफ ए मिल गई. वैल्यू ऑफ ए क्या है? बोले बी, ठीक है? हाँ आयुष, बोल. आयुष, सॉरी सर, वो गलती से था. नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं, ठीक है? तो जो लोग बोल रहे हैं वैल्यू ऑफ ए मिल गई, वैल्यू ऑफ ए क्या है? बोले बी. तो बोले ये क्या वैल्यू हुई, ठीक है? तो बोले सर जो बी जो भी वैल्यू लेगा वो ए वैल्यू ले लेगा. तो बोले बी की तो इनफाइनाइट वैल्यूज है, तो ए की भी इनफाइनाइट वैल्यूज, तो पूछा ही क्यों तुमने, ठीक है? सो अगर इसके बाद भी अगर तुमको कंफ्यूजन है, ठीक है, तो जस्ट थिंक अबाउट इट दिस वे. लेट अस से आई साइन यू अ चेक कि पे दिस पर्सन ₹20, ठीक है? जाके बैंक से एनकैश करा लो. तुम बैंक में जाओगे, तुम बोलोगे ये वाला चेक है, उस पर लिखा है पे दिस पर्सन ₹20, ठीक है? वहां का कैशियर बोलेगा ठीक है ₹20 मतलब क्या? तो तुम बोलोगे जितनी भी वैल्यू, कोई तो वैल्यू होगी, उतना ही पैसा दे दो, चलेगा क्या? नहीं ना. सो ए इज इक्वल टू बी, ये नहीं चलेगा. वैल्यू पूछिए, बी इज अ वेरिएबल. सो स्टेटमेंट नंबर वन पे क्रॉस. अभी वापस से क्वेश्चन पढ़ेंगे स्टेटमेंट टू के साथ. फाइंड द वैल्यू ऑफ ए इफ बी इज इक्वल टू 5. रिडिकुलस, कोई लेना देना नहीं है, इसलिए स्टेटमेंट टू पे भी क्रॉस. अभी इन दोनों को अपन ने कंबाइन किया, अपन ने बोला फाइंड द वैल्यू ऑफ ए, ax इज इक्वल टू bx, जिससे अपन ने किया ax इज इक्वल टू bx पे a इज इक्वल टू b एंड b इज इक्वल टू 5 एंड देयरफॉर a इज इक्वल टू 5. ये अपन ने किया और अपन ने यहां पे टिक लगा दिया और अपन ने आंसर ऑप्शन सी मार्क कर दिया और मैंने बोला ये गलत है. अब ये गलत कैसे है? ये गलत इसलिए है कि तुमने स्टार्टिंग में यहां पर इन दोनों को जो क्रॉस किया था, ax इज इक्वल टू bx में xx को जो क्रॉस किया था, ये अपन नहीं कर सकते, नहीं कर सकते. तो सर ऐसे कैसे नहीं कर सकते, आज तक तो करते आए हैं, आज तक तो किसी ने रोका नहीं. डेटा सफिशिएंसी में तो नहीं कर सकते. अच्छा सर, डेटा सफिशिएंसी का ऐसा रूल होता है? नहीं, मैथ्स का ही रूल होता है, ठीक है? सो अगर मैं बोलता हूं a इंटू 0 इज इक्वल टू b इंटू 0, ये तो सही है, बिकॉज एनीथिंग मल्टीप्लाइड बाय 0 इज 0, करेक्ट है? इफ a इंटू 0 इज इक्वल टू b इंटू 0, therefore 0 0 cancel, so a is equal to b. जैसे 5 into 0 is equal to 10 into 0, correct है? 5 into 0 is 0, 10 into 0 is also 0. 0 0 cancel, so 5 is equal to 10. चलेगा क्या? नहीं चलेगा ना. So इसीलिए just remember this rule. Whenever you cancel something, you need to be sure that x is not equal to 0. यहाँ पर तुमको पता है क्या कि x 0 नहीं है? नहीं पता, इसलिए अपन कैंसिल नहीं कर सकते. ये समझा? अब तुम बोलोगे सर इतनी सी बात के लिए हमारा पूरा क्वेश्चन रॉन्ग कर दिया, ठीक है? एक्स इतनी इनफाइनाइट वैल्यूज ले सकता है, उसमें से आपने सिर्फ एक जीरो को पकड़ा. व्हाट आर द चांसेस दैट एक्स इज इक्वल टू 0? अब अगर मान लो एक्स इज इक्वल टू 0 के चांसेस सर 1% भी होता ना, तो हम आपकी बात मानते.
अच्छा मैं कह रहा हूं कि x is equal to 0 के चांसेस 50% है, 50%. That should be a significant number, right? वो सर 50% ऐसे कैसे बोल रहे हो आप? ठीक है, तो ax is equal to bx का मतलब ax minus bx is equal to 0. Agreed? ax minus bx is equal to 0 मतलब x common, a minus b is equal to 0. Which means either x is equal to 0 or a minus b is equal to 0. जिसका मतलब either x is equal to 0 or a is equal to b. ठीक है, तो दो ही केसेस है जिसमें से एक केस x is equal to 0 को हमने कन्वीनियंटली इग्नोर कर दिया. ठीक है, अजम्पशन लिया ना कि x 0 नहीं है, तुमको पता भी नहीं चला कि तुमने ये अजम्पशन लिया. ये बात समझ में आई? ठीक है, तुमने 50% ऑफ द केसेस एलिमिनेट कर दिया ऐसे ही, वेर x is equal to 0 ये वाला केस ही तुमने एलिमिनेट कर दिया. सो ये वाला केस अपन एलिमिनेट नहीं कर सकते. फाइंड द वैल्यू ऑफ a बोला है, तो कैन यू बी श्योर दैट a विल ऑलवेज बी 5? नो, a can be other values as well. A can be 10. If x is equal to 0, a can be 10, a can be 20, a can be 15, a can be minus 7. A कुछ भी हो सकता है. ठीक है, जिसका मतलब अगर ये दोनों स्टेटमेंट्स को अपन कंबाइन भी करें तो भी क्रॉस रहेगा. अगर दोनों को कंबाइन करके भी क्रॉस आएगा, इसका मतलब आंसर ऑप्शन ई होगा, सी नहीं. ये समझा सबको? किसी को अगर डाउट होगा तो जस्ट अनम्यूट योरसेल्फ एंड लेट मी नो इफ यू हैव अ डाउट. दीप्तो सर, दीप्तो सर, हाँ सर, हाँ सर, ये पूरा वीडियो कंटिन्यूअसली सुनाई दिया या बीच में कुछ इंटरप्शंस थे? नहीं, इंटरप्शंस नहीं थे, था पूरा वन को मिनट हुआ है. ठीक है, ऑलराइट. सबको ये चीज समझ में आई? यस और नो लिख के भेजो मेरे को चैट में. ऑलराइट, ओके, जस्ट नोट डाउन ओवर यहां पे तुमको ये वाले सॉल्यूशन में जो भी नोट डाउन करना है, जो तुमको समझ में आया वो लिखो. बट द रूल इज सिंपल, व्हाइल कैंसिलिंग, ठीक है, अगर मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाइड बाय अ वेरिएबल, इफ यू आर कैंसिलिंग दैट वेरिएबल, यू नीड टू बी वेरी वेरी श्योर दैट द वेरिएबल इज नॉट इक्वल टू 0. ठीक है, If you are saying variable is not equal to 0, तो ही तुम cancel कर सकते हो. Variable 0 भी हो सकता है, अगर तुम उसके बिना ये सोचे वगैरह अगर cancel कर रहे हो, तो you are making an assumption and that's a problem in data sufficiency. ठीक है? Now, try the second question. I'll just bring the note. By the second question, and for this question, I'll give you 2 minutes. ठीक है, जो भी तुम्हारा आंसर है चैट में लिखो.
Olivia got the answer as C. Okay. Vedi got the answer as C. Tina got the answer as C. Okay. Vanshita C. Ansika C. Sajal C. Ishika C. Alright, जितने भी लोगों ने जितने भी लोगों का आंसर आया ठीक है यहाँ पर ज्यादातर लोगों ने सी आया है. What is the value of A? चैट में लिख के बताओ. रिया says 3, आदित्य says minus 3, अपेक्षा says minus 3. Alright, let me talk to one of you. Aditya. Okay, Aditya, can you hear me? Aditya ka answer minus 3 aaya. Theek hai, Aditya chodo. Let me talk to Riya. Yes, Riya? Minus 3 aaya answer? Yes, sir. क्यों निकाला? सर एक्चुअली बाय फाइंडिंग फर्स्ट व्हेन आई कंसीडर्ड द फर्स्ट स्टेटमेंट टू फाइंड द वैल्यू ऑफ ए सो सिंस इट वाज अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स एंड द वैल्यू ऑफ वेरिएबल बी वाजंट स्पेसिफाइड सो वी कुड नॉट हैव फाउंड द आंसर सिमिलरली इफ वी जस्ट कंसीडर स्टेटमेंट टू विद द गिवन स्टेटमेंट ऑफ फाइंडिंग वैल्यू ए वी कुड नॉट हैव गॉट द वैल्यू बराबर सो कंसीडरिंग देम टुगेदर कंबाइनिंग देम टुगेदर I tried to solve it by the method called cross multiplication. Very good. So through that method, I got the answer of A as minus 3 after solving. Okay. Riya, just tell me one thing. Question kya tha? To find the value of A. That was not the question, beta. Tumhara jo answer options A, B, C, D, E hai. वो A, B, C, D, E answer options में ऐसा है क्या? Minus 3, 2, first option is minus 3, second option is minus 2. तो जो answer होते हैं, जो ऑप्शंस होते हैं वो तो क्वेश्चन को आंसर करते हैं ना बराबर यस सर तो अगर वो क्वेश्चन को आंसर करते हैं तो वहां पर आंसर ऑप्शंस में 3 2 5 ये सब होना चाहिए था यहां पर तो ए बी सी डी ई है यस सर प्रॉब्लम समझा यस सर अब बताओ क्वेश्चन क्या है द क्वेश्चन इज टू वेदर फ्रॉम द ऑप्शंस ए बी सी डी ई दैट इज बेस्ड ऑन द स्टेटमेंट्स 1 एंड 2 वी नीड टू डिसाइड दैट इन व्हिच केस do we get the value of A? Barabar. So the question is not to find the value of A. The question is which information is sufficient to find the value of A? Yes, sir. ठीक है. तो अपने को पता है statement number 1 कहता है 17A plus 11B is equal to 26. It's a single equation with two variables. तो answer नहीं आएगा. तो उसपे तो cross लग गया. Second is सिंगल इक्वेशन विद टू वेरिएबल्स इससे भी आंसर नहीं आएगा लेकिन दोनों को जब कंबाइन करेंगे तो दो स्टेटमेंट्स है दो वेरिएबल्स है ठीक है और उनके कोफिशिएंट्स भी अलग अलग है उनका रेशियो भी सेम नहीं है ठीक है मतलब आंसर आएगा मतलब आएगा उसको सॉल्व करेंगे तो कुछ तो आंसर आएगा और यूनिक आंसर आएगा ना यस सर बराबर ठीक है सो द लर्निंग ओवर हियर इज ठीक है इन डेटा सफिशिएंसी यू नीड नॉट फाइंड द वैल्यू ऑफ ए यू डिड नॉट आंसर दिस क्वेश्चन फाइंड द वैल्यू ऑफ ए
The question is different. The question is, कौन सी इंफॉर्मेशन इज सफिशियंट टू आंसर टू फाइंड द वैल्यू ऑफ ए. अग्रीड. सो सर तुम्हारा सही है कि दोनों को मिला के आंसर आ जाएगा एंड विच इज वाई आंसर ऑप्शन सी इज करेक्ट. लेकिन यहां पर अगर तुम सॉल्व करने में लग गए तो यू हैव वेस्टेड टाइम. और एग्जाम में जितने टाइम में तुमने ये सॉल्व किया उतने टाइम में शायद एक और क्वेश्चन हो जाता. अंडरस्टूड? ठीक है. ऑलराइट, थैंक यू रिया. सो एवरीवन, द लर्निंग ओवर हियर इज We need not find the value of A. We just need to determine whether the information is sufficient to find the value of A. ये समझा सबको? ठीक है, जस्ट नोट दिस डाउन. We need not find the value of A. We just need to determine whether the information is sufficient to find the value of A. Okay. Okay. Now, let's try the third question. The third question kehta hai, find the value of X. ठीक है, स्टेटमेंट वन कहता है x square minus 5x plus 6 equals to 0. स्टेटमेंट टू कहता है x square minus 3x plus 2 is equal to 0. ठीक है, I'll give you 1 minute. सॉल्व करो एंड चैट में आंसर्स पोस्ट करो. ऑप्शन ए बी सी डी ई. सिद्धार्थ एंड वेदेही ने सी बोला है, बाकी सब लोग अभी डी बोल रहे हैं. ओके, आकाश डी, सिफत भी डी, सुजल डी, वानिया डी, लिविया से सी, टीना से सी. All right, so everyone is saying either C or D. ठीक है यार, मुझे कन्विंस करना छोड़ो, एक दूसरे को ही कन्विंस कर लो तो ही बड़ी बात है. Okay, let me talk to someone. Krishna? Yes, sir. कृष्णा, तू लॉग आउट हो गई थी बीच में या क्या हुआ था? हाँ सर, वो नेटवर्क इश्यू हो गया था. बट अभी तक के सब समझ में आ रहा है? हाँ हाँ सर. कृष्णा, यू सेड द आंसर ऑप्शन शुड बी डी. डी मतलब स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू, कोई भी ले लो आंसर आ जाएगा. यस सर. कैसे सर? स्टेटमेंट ए इंडिपेंडेंटली आएगा क्योंकि जो मिडिल एक्स माइनस फाइव एक्स है तो उसका आंसर आ जाएगा, x की वैल्यू आ जाएगी. कितनी आएगी? 3 और 2. x is equal to 2 or 3. ठीक है, so you have to think of two numbers and that the product is 6 and their sum is plus 5. तो 2 और 3 मिल गया. plus 5. तो इस पे टिक लगाओ या क्रॉस लगाओ? टिक. क्यों? सो क्योंकि उसका आंसर आ रहा है. वाओ, क्या आ रहा है? x की वैल्यू आनी चाहिए. क्या आ रही है? 3. तो बेटा दो वैल्यूज आ रही है ना? ओ नहीं, वो नहीं सही है या गलत है वो तुम मुझे बताओ.
दो वैल्यूज पे टिक लगाते हैं या क्रॉस लगाते हैं? दो वैल्यूज सर, सिर्फ सैटिस्फाई तो करना है तो x की वैल्यू आ तो रही है, या तो 2 आया या तो 2 आएगी या तो 3 आएगी. ठीक है, मेरे को एक स्टूडेंट ने पूछा कि सर मैं एग्जाम में पास हुआ क्या, मैंने बोला यस और नो. एक वैल्यू आनी चाहिए सर. ओके गाइस, प्लीज अंडरस्टैंड दिस कि व्हेन यू आस्क अ क्वेश्चन उसका एक ही आंसर होता है, क्योंकि आई विल गिव यू अ वेरी सिंपल आर्ग्यूमेंट. कृष्णा जस्ट बी विथ स्टे विथ मी ठीक है ऑन दिस. Yes, sir. Let us say, अगर 2 और 3, मैंने let us say I allow कि दो answer, दो values तो आ रही है ना सर, इतनी सारी हो सकती है, उससे दो पे I boiled it down, ठीक है, दो पे आपको क्या problem है? तो दो values आई तो अपन ने अगर टिक लगाया, तो तीन values आती तो अपन टिक लगाते या क्रॉस लगाते? अगर दो पे टिक लगाते जायज है, ठीक है, तो तीन पे भी जायज होना चाहिए. हाँ. तो चार पे भी जायज होना चाहिए. हाँ. तो कब तक जायज होना चाहिए? 5, 10, 50,000, 10,000, 1 करोड़, कितनी वैल्यूज तक के अपन जायज रखेंगे? I give you a value. Yes, find the value of x. Statement number 1, x is less than 1,000. Hmm. तो इसमें भी आ रही है ना आंसर. Let us say I give you x is a natural number. Less than 1,000. तो भी 999 value सर, उसमें से ही कुछ है. चलेगा क्या? नहीं. नहीं ना? तो अगर 2 के लिए टिक है, तो 3 के लिए भी टिक, 4 के लिए भी टिक, सबके लिए टिक लगाया जाएगा. तो फिर तुम हाँ. इन्फॉर्मेशन ना भी दो, एक्स की कुछ ना कुछ वैल्यू तो आएगी ना. हाँ. समझा? सो विच ब्रिंग्स अस टू रूल नंबर 5. ठीक है, रूल नंबर 5 जहां पर लिखा हुआ है नंबर ऑफ सॉल्यूशंस टू अ क्वेश्चन. नंबर ऑफ सॉल्यूशंस टू अ क्वेश्चन, सो यहां पर अपने को लिखना है इन डेटा सफिशियंसी द सॉल्यूशन शुड बी unique, the solution should be unique, ठीक है, definite and consistent with the question. It should be unique, it should be defined, definite. And it should be consistent with the question. Unique तो समझा सबको, ठीक है, कि single value आनी चाहिए. Definite, definite answer आना चाहिए, ठीक है. Definite मतलब sir I'm definite यही answer होना चाहिए, उसको confident बोलते हैं. Definite मतलब उसकी value defined होनी चाहिए. जैसे अगर मैं बोलता हूँ x is equal to 1/0, तो 1/0 की value क्या है? Krishna, 1/0 की value कितनी है? Infinite. Okay. 1/0 infinite है, तो minus infinite क्या होता है बेटा? कुछ नहीं होता सर. क्यों कुछ नहीं होता? 1/0 अगर infinite है, जैसे 6/3 अगर मैं लिखता हूँ, ठीक है, 6/3 is equal to 2. तो minus 2 के लिए क्या होना चाहिए था? यहाँ पे minus 6/3 would have been minus 2. हाँ. बराबर. अगर 1/0 इनफाइनाइट है, तो -1/0 शुड बी -इनफाइनाइट. बराबर. हाँ. ठीक है, चलो एक मस्त जादू दिखाता हूं तुमको. सो -इनफिनिटी इज इक्वल टू -1/0, और किसी भी फ्रैक्शन में अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम वैल्यू से मल्टीप्लाई करें, तो फ्रैक्शन की वैल्यू सेम रहती है, करेक्ट? सो आई मल्टीप्लाई द न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय -1. So, ये हो जाएगा -1 × -1 is +1, 0 × -1 is 0, 0 × anything is 0. 1/0 is infinity, जिसका मतलब minus infinity is equal to infinity. समझा? हाँ. 1/0 infinity नहीं होता बेटा, 1/0 not defined होता है. Not defined, sorry. ठीक है. So, किसी भी क्वेश्चन का आंसर इनफिनिटी नहीं चलेगा डेटा सफिशिएंसी में. ठीक है, इनफिनिटी इज नॉट डिफाइंड, इट शुड बी अ यूनिक वैल्यू, इट शुड बी अ डेफिनेट वैल्यू, एंड इट शुड बी कंसिस्टेंट विद द क्वेश्चन. जैसे मैंने तुमको बोला गिव मी अ नंबर, एनी नंबर, तुमने बोला सर ब्लू, ठीक है, बोला सर यूनिक आंसर, डेफिनेट आंसर, एकदम ब्लू, पक्का वाला, प्राइमरी कलर ब्लू. अरे बट देन सवाल ये है ही नहीं, तुम्हारा आंसर कितना भी यूनिक हो, कितना भी डेफिनेट हो,
बट सवाल क्या पूछ रहा हूं, आई एम आस्किंग यू अ वैल्यू विच शुड बी अ नंबर. सो ब्लू इज नॉट अ नंबर, इट इज अ कलर. ठीक है, सो जो आंसर होगा इट शुड बी यूनिक, इट शुड बी डेफिनेट एंड इट शुड बी कंसिस्टेंट विद द क्वेश्चन. ये बात समझ में आई सबको? ठीक है, जस्ट नोट दिस डाउन. रूल नंबर 5, दैट इन डेटा सफिशियंसी द सोल्यूशन डिजायर्ड फ्रॉम ईच क्वेश्चन शुड बी यूनिक, इट शुड बी डेफिनेट एंड इट शुड बी कंसिस्टेंट विद द क्वेश्चन. Done. All right. Thank you, Krishna. Now, तो ये तो अपने को समझ में आ गया कि statement number one alone is not sufficient. ठीक है. Statement number two alone लेते हैं. ठीक है. I read the question again with statement two. Find the value of x if x square minus 3x plus 2 is equal to 0, which means x is equal to. Think of two values. So that the product is 2 and the sum is plus 3. So x is equal to 2 or 1. यहां पर भी दो वैल्यूज आ रही है तो यहां पर भी क्रॉस. ठीक है, अब इन दोनों को जब कंबाइन करेंगे तो कंबाइन करके टिक आएगा या क्रॉस आएगा? ठीक है, जितने लोगों ने अभी सी आंसर ऑप्शन दिया है, डी तो नहीं है, ये तो अपने को समझ में आ गया. अब जो जिन्होंने सी दिया है उसमें से लेट मी टॉक टू समवन, लेट अस से ऋषभ अडवाणी. अच्छा नहीं, ऋषभ ने तो डी ऑप्शन दिया, सॉरी. सिद्धार्थ हेलो. हाय सिद्धार्थ. या आई कैन हियर यू सिद्धार्थ. यू सेड द आंसर ऑप्शन शुड बी सी, मतलब इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो आंसर मिलेगा, राइट? तो ये दोनों को मिला के आंसर क्या मिलेगा? ये दोनों को मिला के तो पहले से मिल रहा है 2 और 3, दूसरे से मिल रहा है 2 और 1, तो दोनों को मिलाएंगे तो इट वुड बी 1 और 2 और 3, तो तीन वैल्यूज हो रही है. दोनों में से कॉमन आ रहा है ना, 2. दोनों में से कॉमन, तो कॉमन वाला वैल्यू क्यों लेते हैं? और दिया है दोनों क्वेश्चन में, डिफाइनाइट वैल्यू कुछ भी नहीं दिया है, दोनों में से जो मिली वो ले लिया. सो आई एम सेइंग कि यहां पर जो सी ऑप्शन है वहां पे अपन ने क्या किया है, एंड. ठीक है, तो क्वेश्चन को मैं जब फिर से पढ़ूंगा तो आई विल रीड इट एज, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स इफ एक्स स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 इज इक्वल टू 0 एंड एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस 2 इज इक्वल टू 0. मतलब x की ऐसी वैल्यू बताओ जो इन दोनों स्टेटमेंट्स को साथ में सैटिस्फाई करे. ये समझा सबको? So, ऐसी एक ही वैल्यू है, इसलिए यहां पर कॉमन लेते हैं. यहां पे 1 और 2 और 3 नहीं होगा, कंबाइन करने पे, कंबाइन पे अपन एंड कर रहे हैं. सो एंड वुड मीन एक्स की ऐसी वैल्यू जो स्टेटमेंट 1 को भी सैटिस्फाई करे, स्टेटमेंट 2 को भी सैटिस्फाई करे. ऐसी एक ही वैल्यू है विच इज एक्स इज इक्वल टू 2 एंड विच इज वाई विल पुट अ टिक ओवर हियर, विच इज वाई द आंसर ऑप्शन वुड बी सी. ठीक है, इट वॉज करेक्ट सिद्धार्थ, थैंक यू. ये सबको समझा? इसमें अगर किसी को डाउट है तो जस्ट आस्क मी, यू कैन आस्क मी. भूमिका सचदेव. यस सर. तूने अभी ज्वाइन किया या बीच में डिस्कनेक्ट हुई थी? सर अभी डिस्कनेक्ट हुआ था बीच में. ओके, ठीक है. देखो ये समझा, क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर सी ऑप्शन क्यों है? यस सर. ओके, थैंक यू. ऑलराइट एवरीवन, नाउ लेट्स लुक एट क्वेश्चन नंबर 4. फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स. स्टेटमेंट 1, एक्स स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 इक्वल्स टू 0. स्टेटमेंट 2, एक्स स्क्वायर माइनस 6x प्लस 9 इज इक्वल टू 0. ठीक है, और ये अपना इंस्ट्रक्शंस है. सो आई गिव यू 1 मिनट. चैट में अपना आंसर लिखो, ए बी सी डी आई.
Livia says B, Vedehi B, Aditya C, Apeksha C, Vanshita B. Okay. Akash B, Sanya B, Na B, Vishita C, Nidhi B, Siddharth B. Apeksha changed her answer to B. Baki log bol rahe isliye. Riya B, Hansika B. Purna B, Hansika, Jhawar B, B, Krishna B. Okay. Okay. So here, let's see. Statement 1 says x square minus 5x plus 6 equals to 0, which means it says x is equal to 2 or 3. Statement 2 says x square minus 6x plus 9 is equal to 0, jiska matlab x is equal to. Ab yahan par aisi do values jinka product 9 ho aur jinka sum 6 ho. Ye values kya hai? 3 aur 3. To statement 1 pe to cross hai. Statement 2 pe क्या होगा 3 और 3 मतलब x is equal to 3 it is a unique value it is a definite value it is consistent with the question यहां पे क्या लग जाएगा टिक लग जाएगा अच्छा इन दोनों को अगर अपन कंबाइन करेंगे तो भी तो x की वैल्यू 3 आ रही है तो आंसर ऑप्शन बी होगा या सी होगा यस यू आर राइट अपेक्षा बट अभी दोनों कंबाइन करके भी अपना आंसर आ रहा है तो आंसर ऑप्शन बी मार्क करेंगे या सी मार्क करेंगे गुड वानिया वैदेही गुड आंसर ऑप्शन बी होगा कंबाइन क्यों करेंगे सर कंबाइन कब करते हैं जब दोनों पे क्रॉस हो तो ही कंबाइन करना है नहीं तो कंबाइन नहीं करना है एक पे भी टिक आ गया तो सीधा आंसर ऑप्शन मार्क करो आंसर ऑप्शन क्या होगा द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड यूजिंग स्टेटमेंट 2 अलोन बट नॉट स्टेटमेंट 1 अलोन व्हिच फॉर दिस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन आंसर ऑप्शन विल बी ऑप्शन बी बॉम्बे ठीक है वेरी गुड नाउ Try question number 5. Now, this is the type where there is some information already given. Ki ye to diya hai. Now, find the value of x. Okay. Statement 1 says x square minus 3x plus 2 is equal to 0. Statement 2 says x square minus 4x plus 3 is equal to 0. Okay. Solve this and tumhara jo bhi answer hai, wo chat mein likho. Sifat is saying E, baki sab logo ne ab tak ke D likha hai, theek hai. So we have Vanya is saying D, Vedehi D, Ishika D, Ishita D, Tina D, Purna D, Vanya D, Siddharth D, Akash D. Sifat? Yes, sir. E क्यों होगा? Sir, मैंने x square minus 5x plus 6 को सॉल्व किया तो x का वैल्यू 2 नहीं तो 3. Okay, so I'll just rephrase the question. The question says if x is equal to just a minute. If x is equal to 2 or 3, find the value of x. हाँ, statement 1 से क्या आया Sifat? Okay, first statement said 2 or 1. 2 or 1. Hmm. Second statement said 3 or 1. Hmm. So, first statement pe tick lagao ya cross lagao? Cross.
क्रॉस ओके, सेकंड पे भी क्रॉस क्रॉस, और दोनों को अगर मर्ज किया तो सर क्रॉस, क्यों दोनों को मर्ज किया तो कॉमन वैल्यू आई ना वन. हाँ ओके हाँ सॉरी सॉरी ठीक है सॉरी हाँ सी सिफत आई एम सॉरी ठीक है मैंने जो बोला वो गलत है ठीक अच्छा, है ठीक है सर ठीक है यहाँ तक से घुमराह मत करो सर बेटा इसमें सीखना है अपने को और इसमें गलत होंगे ना तो एक अच्छी चीज होगी अभी जिंदगी भर याद रहेगा अपने को कि मैंने ये वाली गलती पॉसिबिलिटीज पता चल जाएगी. हाँ तो अभी सी क्यों फिर सर फिर सी आपने बोला वो कंबाइन किया कंबाइन तो एक वैल्यू आया. हाँ सर अभी अपना एक रूल था जो अपना तुम्हारा यूनिक आंसर आया वन बराबर. मैंने पूछा x की वैल्यू टू और थ्री में से मेरे को कंफ्यूज हो रहा है तुम बताओ x की वैल्यू क्या होगी. तुमने दो स्टेटमेंट्स लिए और तुमने बोला वन. अरे सर वो क्योंकि फर्स्ट स्टेटमेंट में सैटिस्फाई नहीं हो रहा है ना उस x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 तो सिफत आई विल गिव यू अ वेरी इंटरेस्टिंग एग्जांपल ठीक है. पहली बात बताओ मेरे को यहाँ पर क्वेश्चन क्या है सर इफ x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 इक्वल्स टू 0. अच्छा ओ तो अच्छा मतलब हमको ए बी सी डी ई में से ए बी सी डी ई के हिसाब से क्वेश्चन क्या है. ए बी सी डी ई किस चीज के आंसर्स है स्टेटमेंट जो दिया है x स्क्वायर मतलब वो इज इट सफिशिएंट टू आंसर द क्वेश्चन बराबर. यहां पर वी डोंट वांट द आंसर वी डोंट वांट द वैल्यू ऑफ x वी वांट टू फाइंड आउट कि व्हिच स्टेटमेंट वुड गिव अस द वैल्यू ऑफ x बराबर. यही सवाल है सिफत. यस ओके आई गिव यू अ नाइस एग्जांपल. यस सर लेट अस से मेरे को एक मूवी देखने जाना है ठीक है. फिलहाल तो लॉकडाउन है बट जब भी मेरे को लॉकडाउन का जब खुलेगा तो मेरे को एक मूवी देखने जाना है ठीक है. हाँ लेट अस से झुंड मूवी तभी रिलीज अगर होगी तो थिएटर में मेरे को वो देखने जाना है ठीक है. झुंड तो रिलीज नहीं सूर्यवंशी व्हाटएवर ठीक है. सो वो मूवी लेट अस से रिलीज हुई है सिनेमैक्स में एंड पीवीआर में ठीक है. सिनेमैक्स में और पीवीआर में. अच्छा पीवीआर ही सिनेमैक्स है. सिनेमैक्स और आईनॉक्स में लेट अस से सिनेमैक्स में और आईनॉक्स में. एंड आई एम कंफ्यूज कि मूवी देखने कहां जाऊं ठीक है. और ये वाला कंफ्यूजन हटाने के लिए आई डू अ टेस्ट ऑफ माय फ्रेंड्स कि देखता हूं यार मेरे दोस्त कितने दोस्ती के लायक है. तो मैंने हितेश सर को कॉल किया ठीक है. मैंने हितेश सर को बोला कि सर मेरे को मूवी देखने जाना है ठीक है सूर्यवंशी ये सिनेमैक्स में और आईनॉक्स में लगी है मैं कहां देखने जाऊं ठीक है. तो हितेश सर मेरे को बोले कि देखो यार मूवी अगर देखना है तो इट इज एन एक्सपीरियंस ठीक है. तो वो एक्सपीरियंस में मूवी कहीं पर भी देखो पॉपकॉर्न अच्छा होना चाहिए. पॉपकॉर्न सिनेमैक्स का अच्छा है इसलिए तुम सिनेमैक्स में जाओ ठीक है. सवाल ये है कि हितेश सर से अगली बार मैं ऐसे सवाल पूछूंगा कि नहीं मेरे को जवाब मिला या नहीं मिला या नहीं. मिल गया सर. मिल गया ना. मिल गया सर. सो अब ये वाले क्वेश्चन पे फिफ्थ क्वेश्चन पे वापस से आते हैं. सवाल ये था कि आई एम नॉट एबल टू डिसाइड कि x की वैल्यू 2 लू या 3 लू ठीक है. हाँ. मान लो हितेश सर मेरे को बोलते चलो लेट मी जस्ट चेंज दिस अ लिटिल बिट. हितेश सर को मैंने नहीं बताया कि मैं ये मूवी सिनेमैक्स में लगी है आईनॉक्स में लगी है ठीक है. हितेश सर से मैंने पूछा कि मैं मूवी देखने कहां जाऊं. हितेश सर ने मेरे को बोला यार मूवी अगर तुमको देखना है ना इट इज एन एक्सपीरियंस पॉपकॉर्न अच्छा होना चाहिए. पॉपकॉर्न सिनेमैक्स का अच्छा होता है. एंड लेट अस से और कोई थिएटर बोलो. हितेश सर ने बोला या तो सिनेमैक्स में देखो या तो लेट अस से बिग सिनेमाज में देखो ठीक है. अब हितेश सर मेरे काम के हुए या नहीं. सर नहीं. क्यों नहीं सर. आप अभी भी चूज नहीं कर पाओगे ना. अरे बट देन बिग सिनेमास में लगी नहीं है ना सूर्यवंशी. अच्छा तो फिर आप सिनेमैक्स ही जाओगे. फिर आपने फिर पॉसिबिलिटी मेरा जवाब मिल गया ना. बिग सिनेमा मेरा जवाब मिला या नहीं मिला मुझे. तो हितेश सर काम के है कि नहीं है. सर सर है तो सही पर सर फिर पॉसिबिलिटी में आपने बिग सिनेमा लिया क्यों था जब मूवी नहीं लगा. बराबर है. वो हितेश सर को नहीं पता था. हितेश सर ने बोला देखो सर मूवी देखना है तो या तो सिनेमैक्स में देखो या बिग सिनेमास में देखो ठीक है. मूवी लगी है सिनेमैक्स और आईनॉक्स में ये मुझे पता है.
तो हितेश सर काम के है या नहीं? नहीं है सर, फिर तो आपका हितेश सर को कॉल करके मुझे फायदा हुआ या नहीं? लेट अस पुट इट दिस वे, सर आपको फायदा हुआ ही नहीं, मतलब आपने तो बस कॉल करके ऐसे गुमराह कर दिया कि आज कहाँ जाऊँ, सिनेमा जाऊँ कि बिग सिनेमा जाऊँ, और आपको तो पहले ही पता था कि बिग सिनेमा तो है मूवी ही नहीं है, तो आप सिनेमा से जाने वाले थे, तो मेरे को मेरा जवाब मिला कि नहीं, तो मैं मूवी कहाँ पे देखूंगा अब? सिनेमार्क्स में। बस ना, तो जवाब मिल गया ना, तो हितेश सर काम के हुए ना, ये समझा? चलो इन अदर वर्ड्स मैथमेटिकल लैंग्वेज बोलता हूँ, ठीक है? क्वेश्चन नंबर 5, यू रीड इट ओनली विद स्टेटमेंट नंबर 1, स्टेटमेंट नंबर 2 को अपन छुपा देते हैं। इफ x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 इज इक्वल टू 0, फाइंड द वैल्यू ऑफ x इफ x स्क्वायर माइनस 3x प्लस 2 इज इक्वल टू 0। इसका मतलब क्या, x की ऐसी कोई वैल्यू बताओ जो दोनों स्टेटमेंट्स को सेटिस्फाई करे, यही मतलब हुआ ना? हां सर, बराबर। यस सर, तो ये दोनों को सेटिस्फाई करे ऐसी वैल्यू कौन सी है सर? 2। 2 यूनिक है? यस सर। डेफिनेट है? यस सर। कंसिस्टेंट विद द क्वेश्चन? टिक या क्रॉस? टिक सर। सी वन। स्टेटमेंट नंबर 1 सफिशिएंट टू आंसर द क्वेश्चन? यस इट इज, टिक। ठीक है, अब मान लो दीप्तो सर को मैंने पूछा कि दीप्तो सर मैं मूवी देखने कहां जाऊं, ठीक है? मेरे को पता सिनेमैक्स में लगी, आईनॉक्स में लगी है, मैंने दीप्तो सर को नहीं बताया। दीप्तो सर ने मेरे को बोला, सर देखो मूवी में मूवी कौन देखता है, तुम तो क्राउड देखते हो, ठीक है? क्राउड सबसे अच्छा आता है आईनॉक्स में और बिग सिनेमाज में। अब मुझे बताओ दीप्तो सर को काम कॉल किया, ये मेरे काम का हुआ या नहीं हुआ? मेरे को मेरा जवाब मिला या नहीं मिला? मिल गया। क्या जवाब मिला? मतलब मूवी देखने कहाँ जाऊंगा मैं? यस सर। आईनॉक्स। आईनॉक्स पक्की बात? ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर 5 को अब सिर्फ स्टेटमेंट नंबर 2 के साथ देखो। If x square minus 5x plus 6 is equal to 0, find the value of x. If x square minus 4x plus 3 is also equal to 0. मतलब I am not able to decide between 2 or 3. Statement 2 कहता है 3 और 1 में से एक ले लो value. मेरे को मेरा answer मिला गया. Is statement 2 sufficient to boil it down to a unique answer? Yes sir. ठीक है, तो tick या cross? Tick sir. Tick? Okay. Yes sir. So दोनों पे tick है, combine करेंगे क्या? नहीं sir. कंबाइन ही नहीं करना है, दोनों पे टिक है तो आंसर ऑप्शन क्या होगा? डी, सॉरी डी। यस ओके, नाउ आई हैव अ बिगर प्रॉब्लम। ठीक है, आंसर ऑप्शन अपन ने डी मार्क कर दिया। हाँ, तो एक्स की वैल्यू क्या है? पर सर, हाँ डी, पर सर इसका कॉमन वैल्यू 1 भी तो निकल रहा है, पर अच्छा नहीं है वो, ठीक है, एलिमिनेट हो गया, ठीक है। 1 तो इनकंसिस्टेंट है, 1 की तो बात ही नहीं करनी है अभी। तो अपन ने डी बोल दिया कि ठीक है कोई भी स्टेटमेंट ले लो आंसर मिल जाएगा। हाँ, तो आंसर क्या मिला, एक्स की वैल्यू क्या मिली? 2 नहीं तो 3, तो दो वैल्यूज हो गई। दो वैल्यूज हो ही नहीं सकती, नहीं हो सकती, तो आंसर ऑप्शन क्या मार्क करूं? ई। समझाए कंफ्यूजिंग क्यों है? अच्छा, अभी मैं एक रूल के बारे में बात करता हूं। अपन ने जो सेकंड रूल बनाया था, सेकंड रूल में अपन ने बोला था कि आफ्टर फाइंडिंग द वैल्यू, आफ्टर एनालाइजिंग स्टेटमेंट 1, अपने क्या करना है, फॉरगेट द डेटा गिवन इन स्टेटमेंट 1। तो भूल जाओ ऐसा कुछ स्टेटमेंट दिया भी था, ठीक है सर? ये दिख भी नहीं रहा है अपने को। अपने क्या दिखना चाहिए, सिर्फ टिक लगाया या क्रॉस लगाया? ठीक है, आफ्टर सॉल्विंग स्टेटमेंट 2, फॉरगेट व्हाट वाज गिवन ओवर हियर एज वेल, ये सब कुछ नहीं पता अपने को, ठीक है? सिर्फ ये पता यहाँ पे टिक है या क्रॉस है, टिक है, ठीक है? तो दोनों पे टिक है तो आंसर ऑप्शन डी। क्यों आंसर ऑप्शन डी? बोले सर एक्स की वैल्यू 2 और 3 दोनों भी तो आ सकती है, तुमको कैसे पता? तुम तो भूल चुके हो ना कि एक्स की वैल्यू 2 है स्टेटमेंट 1 से। हाँ तो तुमको पता भी नहीं होना चाहिए एक्स की दो वैल्यूज मिल रही है। हाँ, टिक तो है ना, बस टिक है, खत्म। As long as there are two ticks, answer option is D. सवाल ये नहीं है कि x की वैल्यू क्या है, सवाल ये है कि स्टेटमेंट 1 अलोन सफिशिएंट है क्या, हाँ या ना? हाँ, टिक। स्टेटमेंट 2 अलोन सफिशिएंट है क्या? ठीक है, हाँ, ठीक है। सो नाउ इफ बोथ द स्टेटमेंट इंडिपेंडेंटली कैन आंसर द क्वेश्चन, ठीक है, इररिस्पेक्टिव ऑफ व्हाट एवर इज द आंसर, डजंट मैटर, दोनों स्टेटमेंट से अलग अलग आंसर आए चलता, दोनों से यूनिक आ रहा है, हाँ
ठीक है दोनों से अलग अलग आए ये तो अपने को पता भी नहीं होना चाहिए ना, क्योंकि अपन तो भूल चुके हैं और भूलना है ये समझा, ठीक है ना। सो व्हिच इज व्हाई आंसर ऑप्शन शुड बी डी एंड दिस ब्रिंग्स अस टू द नेक्स्ट रूल। थैंक यू सिफत। थैंक यू सर। सिफत तू इसके बाद कभी नहीं भूलेगा ये वाला रूल? नहीं सर मैं ट्राई भी नहीं करूंगा सर तो मतलब ओके द सिक्स्थ रूल सेज टू डिफरेंट आंसर्स अ यूनिक आंसर from each statement. Is valid. ये समझा सबको? A unique answer from each statement is valid. ठीक है? Rule number 6 लिखो सब. And why is it valid? Because of rule number 2. हमको पता भी नहीं होना चाहिए दोनों answers अलग अलग है. डाउट है किसी को कुछ? डाउट्स कमेंट्स सजेशंस जस्ट अनम्यूट करो और बताओ मुझे कुछ अगर किसी को उसमें ऐड करना है। यहां तक समझा सबको? इसका आंसर ऑप्शन डी क्यों है वो समझा? यस और नो लिखो। यस ओके। All right, should we move to the next question? Next question में ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, वही वाला question में थोड़ा सा change किया है, ठीक है? If x square minus 5x plus 6 equals to 0, find the value of x. Statement 1, x square plus x minus 2 is equal to 0. Statement 2, x square minus 2x plus 1 is equal to 0. ठीक है? Chat में बताओ answer option क्या होगा? A, B, C, D, E. Whether he says E. Okay. Purna says E. Ishika says E. Vanya says E, Lavina says E, Sifat E, Akash E, Tina E, okay, Krishna E, Apeksha E, Vanchita E, सुजल अपेक्षा वंशिता सब लोग ई बोले, ठीक है? सबके आंसर्स ई ही आ रहे हैं। सिद्धार्थ ई, रिया इशिता ई, ओके।
सुजल सुजल यस सर अच्छा हेल्प मी आउट विद दिस क्वेश्चन व्हाई डू थिंक द आंसर ऑप्शन शुड बी ई सो इन द सेम वे लाइक लास्ट क्वेश्चन फिफ्थ वन हियर आल्सो सर वी हैव वैल्यू ऑफ क्वेश्चन लाइक नॉट वैल्यू एग्जैक्ट एक्स की वैल्यू या तो टू है और थ्री सो आई हैव टू चूज बिटवीन टू एंड थ्री बराबर हाँ यस सर स्टेटमेंट वन से क्या मिला एक्स इज इक्वल टू वन और माइनस टू वन और माइनस टू ठीक है एंड सो यहाँ पर स्टेटमेंट वन पे टिक लगेगा या क्रॉस लगेगा क्रॉस सर क्रॉस ठीक है क्योंकि एक्स और टू इज टू और थ्री है यहाँ पर एक्स इज इक्वल टू वन और माइनस टू कॉमन कुछ भी नहीं है तो क्रॉस स्टेटमेंट टू एक्स इज इक्वल टू वन दैट्स इट यूनिक है यस सर ठीक है तो यहाँ पे टिक लगेगा या क्रॉस लगेगा सर देयर वाज अ कंफ्यूजन दिस क्योंकि सर इसमें क्वेश्चन जैसा कुछ नहीं है बट इसमें सिंगल वैल्यू है बराबर सो सर आई थिंक क्रॉस लगेगा और दोनों को कंबाइन करेंगे तो भी तो वन मिलेगा तो दोनों को कंबाइन करके टिक लगेगा या क्रॉस लगेगा सर क्योंकि क्वेश्चन से मिल नहीं खाता तो क्रॉस लगेगा व्हिच इज व्हाई यू मार्क द आंसर ऑप्शन एज ई सुजल स्टे विद मी आई विल कम बैक टू द एग्जांपल दैट आई हैड टेकन ठीक है मेरे को मूवी देखने जाना है वो सिनेमैक्स में लगी है आइनॉक्स में लगी है ठीक है मैंने हितेश सर को पूछा कि मूवी देखने कहाँ जाओ उन्होंने बोला सिनेमैक्स या बिग सिनेमाज हितेश सर काम के है हितेश सर को फोन करना मुझे काम का था ठीक है दिप्तो सर से पूछा उन्होंने बोला कि सर मूवी देखना है तो आइनॉक्स में या बिग सिनेमाज में देखो दिप्तो सर भी काम के है ठीक है अभी हमारे यहाँ हेमंत सर भी है यहाँ पे ठीक है वेरी गुड हेमंत सर से मैंने पूछा कि सर मूवी देखने कहाँ जाओ हेमंत सर ने मेरे को बोला सर देखो मूवी जो है ना वो खर्चे वाली बात होती है ठीक है इस पे कम से कम अगर आपको जाना ही है तो थिएटर में अगर तुम जा ही रहे हो तो कम से कम खर्चे में करो तो आप या तो श्रुति में देखो या लिबर्टी में देखो ठीक है ओके सर हेमंत सर काम क्या है कि नहीं है कुछ समझ के बोलना हेमंत सर भी ऑनलाइन है सर स्मृति और लिबर्टी में फिल्म लगी है या नहीं लगी है नहीं लगी है दो ही जगह लगी है सिनेमैक्स और आईनॉक्स में ओके सर सर आई थिंक उन्हें नहीं पता था तो फिर उनकी गलती नहीं हो काम के है उन्हें नहीं पता था सर आई एम नॉट सेइंग बिकॉज़ ही इज देयर अरे नहीं नहीं ठीक है यार कोई बात नहीं मैं बोल रहा हूँ कि हेमंत सर को कॉल करना वॉज इट फ्रूटफुल फॉर मी डिड आई गेट आंसर टू माय क्वेश्चन इज द क्वेश्चन नो सर नो ठीक है अच्छा लेट अस से आई हैव अनदर पर्सन ललित सर से मैंने पूछा कि सर मैं मूवी देखने कहाँ जाऊं ठीक है ललित सर ने एकदम कॉन्फिडेंटली मेरे को बोला कि सर मूवी देखना है ना तो सुदामा में देखो ठीक है यूनिक आंसर डेफिनेट आंसर बट मूवी लगी है सिनेमैक्स और आइनॉक्स में वो बोल रहे सर मूवी देखना है तो सुदामा में देखो तो इट इज इनकंसिस्टेंट विथ माई क्वेश्चन तो यूनिक हो डेफिनेट हो उससे मेरे को क्या फर्क पड़ता है Yes, ललित सर को कॉल करना वॉज इट यूजफुल फॉर मी मेरे को मेरे क्वेश्चन का आंसर मिला क्या नहीं सर नहीं अच्छा ललित सर और हेमंत सर वाला जो क्रॉस है ना ये स्पेशल वाला क्रॉस है ठीक है ये इसको अपन बोलेंगे बड़ा वाला क्रॉस क्योंकि ये इनकंसिस्टेंट है ये ऐसे जवाब दे रहे हैं जिसको कंबाइन करके भी अगर यूनिक आंसर आता तो वो भी मेरे काम का नहीं क्योंकि इनके जवाब मेरे क्वेश्चन से रिलेटेड है भी नहीं ये समझो ठीक है सो जब भी ऐसे वाले आते हैं ठीक है आई जनरली मेक इट अ रूल कि स्टेटमेंट नंबर वन उस पे क्रॉस तो है और वो क्यों क्रॉस इसलिए नहीं है कि वहां पे दो वैल्यूज आ रही है क्रॉस इसलिए कि कुछ कंसिस्टेंट है ही नहीं जब कंसिस्टेंट नहीं है तो उसको कंबाइन भी क्यों करेंगे वो बड़ा वाला क्रॉस स्टेटमेंट नंबर टू भले ही यूनिक आंसर दे फिर भी बड़ा वाला क्रॉस ऐसी चीज है जो कंबाइन करने लायक भी नहीं है ठीक है इसको जैसे तुमने सॉल्व किया वैसे कर सकते हो दोनों को कंबाइन किया फिर भी वन मिला वो भी इनकंसिस्टेंट है विच इज वाई दिस इज क्रॉस बट आई एम सेइंग इस पे भी अपन और थोड़ा टाइम बचा सकते हैं ठीक है दो चीज ऐसी है जहां पर बड़ा वाला क्रॉस में जनरली लगाता ठीक है एक होता है जब आंसर इनकंसिस्टेंट हो और दूसरा होता है जब आंसर रिडंडेंट हो ठीक है रिडंडेंट का एग्जाम्पल देता हूं ठीक है तो हमारे यहाँ
हर्षद सर है। हर्षद सर से मैंने पूछा कि सर मैं मूवी देखने कहाँ जाऊं, हर्षद सर ने बोला अच्छा आपको सूर्यवंशी जानी है ना, ठीक है वो सिनेमैक्स और आईनॉक्स में लगी है, आप उन दोनों में से किसी में भी चले जाओ। ओके सर। हर्षद सर को कॉल करके मेरे को मेरे क्वेश्चन का आंसर मिला क्या? नहीं सर। क्यों नहीं मिला? क्योंकि सर आप पहले से इन दोनों में कंफ्यूज थे। एग्जैक्टली, तो हर्षद सर ने मेरे को वो बताया जो मेरे को ऑलरेडी पता था, ऐसी चीज को बोलते हैं रिडंडेंट। ठीक है, रिडंडेंट इन्फॉर्मेशन डजंट ऐड वैल्यू। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन है जिसमें रिडंडेंट वैल्यू मिल रही है तो उसमें मैं बड़ा क्रॉस लगाता हूँ। क्यों बड़ा क्रॉस? इसलिए क्योंकि इसको किसी के साथ कंबाइन करके अगर आंसर मिलने वाला है तो जो दूसरा स्टेटमेंट है उससे वैसे भी मिलने वाला चाहिए था। ठीक है, इसमें तुमने देयर इज नो एडिशन दैट्स देयर, अग्रीड? ठीक है, तो ऐसे केसेस में बड़ा वाला क्रॉस लगा देता हूँ, सेव्स टाइम। ये समझा सबको? यस सर। ठीक है, तो यहां पर अगर क्वेश्चन होता इफ एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स इज इक्वल टू जीरो, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स। ठीक है, पहला स्टेटमेंट होता एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स इज इक्वल टू जीरो, ये क्या स्टेटमेंट हुआ? वो तो ऑलरेडी पता है अपने को। ठीक है, तो इनकंसिस्टेंट इन्फॉर्मेशन एंड रिडंडेंट इन्फॉर्मेशन, बड़ा वाला क्रॉस, ये कंबाइन करने लायक भी नहीं है। यस सर। समझा सबको? ठीक है, सो चैट पे सब लिख के बताओ मुझे यस और नो, ये समझा या नहीं यहां तक? आंसर ऑप्शन ई इज करेक्ट, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। ऑलराइट, लेट्स लुक एट द नेक्स्ट क्वेश्चन। द क्वेश्चन इज ट्राइंगल एबीसी राइट एंगल्ड एट बी? ठीक है, स्टेटमेंट वन, साइड ए बी इज इक्वल टू साइड बी सी, मतलब लेंथ ऑफ साइड ए बी इज इक्वल टू लेंथ ऑफ साइड बी सी। स्टेटमेंट टू, एंगल बी ए सी इज 40 degrees, मतलब मेजर ऑफ एंगल बी ए सी इज 40 degrees। सॉल्व दिस क्वेश्चन एंड इसका तुम्हारा जो भी आंसर आता है जस्ट पुट दैट इन चैट। Tina says C. Riya says E. Aditya says E. Ishika says E. अनिधि, नो इट हैपेंड बाय मिस्टेक। क्या बोल रहे हो बेटा? इट हैपेंड बाय मिस्टेक सर। ओके, नो प्रॉब्लम। लवीना ई, ओके। आई हैव टीना एंड वैदेही हु आर सेइंग सी, सिद्धार्थ इज आल्सो सेइंग सी, बाकी सब अब तक तो ई ही चल रहे हैं। ज्यादातर लोग ई या सी बोल रहे हैं, उसमें मेजोरिटी सेज ई। ओके, लवीना? यस सर। व्हाई ई? सर, बिकॉज़ इफ यू कंसीडर ओनली द फर्स्ट स्टेटमेंट,
that AB is equals to BC, we cannot conclude that ABC is a right angle at B. Okay. So cross, okay. If you consider the second statement that angle BAC is 40 degrees, we still cannot conclude that triangle ABC is right angle. Right. Even if we combine both the statements, it is an isosceles triangle, the base angle will be equal. So angle ABC will be 10, not 90. So we still cannot get the answer. Okay. Lavina, answer me this question. Okay. Just look at the screen. Is this color green? Yes, sir. Definite answer? Yes. Unique answer? Yes. Consistent with my question? No. Why not? Maine color hi pucha na. Is this color green? Okay, yes. Barabar? Okay. Tell me, now the next color, okay? Is this color red? No. Definite answer? Yes. Pakka? Unique answer hai? Is it consistent with my question? Yes. सवाल क्या था, ये रेड कलर है क्या? ठीक है, चलो अगर मेरा सवाल ऐसा होता कि ये कलर कौन सा है तो तुम बोलते ब्लू, बट मेरा सवाल क्या है, इज दिस कलर रेड? तो व्हेन आई से अ क्वेश्चन ऑफ द टाइप इज दिस हैपनिंग, तो उसके आंसर्स क्या क्या हो सकते हैं? यस और नो. यस और यू कैन से नो. नो. अच्छा, अभी यहां पर मेरे हाथ में एक चीज है, ठीक है, एक कैप है, एक पेन का, ठीक है, इज दैट कैप रेड इन कलर? सर आई डोंट नो. व्हाई यू डोंट नो? यस और नो बोलो ना. यू कांट से, राइट? सो व्हेनेवर द क्वेश्चन इज ऑफ द टाइप इज दिस हैपनिंग, you have three different answers to it. Yes was a definite answer, unique answer, consistent with the question. No was a definite answer, unique answer, consistent with the question. But I don't know, you can't say matlab yes bhi ho sakta hai, no bhi ho sakta hai. So can't say means there are two answers, which means it is not unique. Apne ko answer kaisa chahiye? Apne ko answer chahiye jo unique ho, theek hai, definite ho and consistent with the question ho. Barabar? Theek hai. So now let's look at statement number one. Statement number one says side AB is equal to side BC. Theek hai. So if side AB is equal to side BC, is triangle ABC right angled at B? Kya answer hoga? Yes, no, ya can't say? Can't say. Why can't say? Yes bhi ho sakta hai, no bhi ho sakta hai. Jaise AB is equal to BC. AB is equal to BC. ये दोनों equal अगर है तो angle B 90 हो भी सकता है, या AB is equal to BC ये दोनों equal हो तो ये वाला angle B 90 नहीं भी हो सकता. दोनों possibilities है, ठीक है? तो आंसर यस भी हो सकता है, नो भी हो सकता है, विच बेसिकली मींस देयर आर मोर देन वन आंसर्स टू द क्वेश्चन, विच इज व्हाई वी पुट अ क्रॉस. ठीक है, नाउ लेट्स लुक एट स्टेटमेंट टू. स्टेटमेंट टू सेज मेजर एंगल बीएसी इज 40 डिग्रीज. अगर मेजर एंगल बीएसी इज 40 डिग्रीज, देन इज ट्राइंगल एबीसी राइट एंगल एट बी? यस नो या कांट से? नो. व्हाई नो? राइट एंगल ट्राइंगल नहीं बन सकता अगर एक एंगल 40 डिग्रीज है तो? ओ, बन सकता है. यस बन सकता है ना. हाँ, कांट से. सो दिस इज 40 डिग्रीज, आई कैन स्टिल हैव मेजर एंगल बी इज 90. बराबर, एंड हो भी सकता है कि ना हो. जैसे ये बी ए सी अगर ये 40 डिग्रीज है तो हो भी सकता है दैट मेजर एंगल बी इज नॉट 90. सो आंसर यस भी हो सकता है, नो भी हो सकता है. इसका मतलब कांट से, विच इज व्हाई वी विल पुट अ क्रॉस. बराबर. नाउ लेट्स कंबाइन बोथ द स्टेटमेंट्स.
in triangle ABC, side AB is equal to BC and BAC is 40 degrees. Okay. So let us say I try to make a 90 degrees over here. Okay. AB is equal to BC. In dono ko maine equal kar diya. And BAC is 40 degrees. I still don't know whether it is 90 or not. Okay. Maine 90 jaisa banaya hai abhi. Okay. Now because it is isosceles triangle, BAC is 40 degrees. So BCA is also 40 degrees. 40 plus 40, 80 ho gaya. तो एंगल बी कितना हो गया 100 डिग्रीज 100 degrees. तो अब मुझे बताओ ट्राइंगल एबीसी राइट एंगल्ड है क्या यस और नो नो या कांट से नो पक्का यूनिक आंसर यस सर डेफिनेट आंसर कंसिस्टेंट विद द क्वेश्चन ठीक है सो एज लॉन्ग एज द आंसर इज यूनिक Definite and consistent with the question. We will put a tick. ये जो tick और cross है वो yes or no के लिए नहीं है. हम लोग अगर answer unique मिल रहा है, definite और consistent with the question मिल रहा है, तो अपना tick लगाते हैं. ठीक है? जो answer है, वो अगर more than one answers आ रहे हैं या inconsistent आ रहा है, तो अपन cross लगाते हैं. अपना यहाँ पे answer क्या आ रहा है? No. Is no amongst the answers to the question? Is this happening? Yes, it is. Yes पे tick, no पे भी tick. क्रॉस किस पे होगा कांट से पे ये समझा सो ये दोनों स्टेटमेंट मिला के अपने को क्या मिला द ट्राइंगल एबीसी इज नॉट राइट एंगल ट्राइंगल ठीक है डिड यू गेट आंसर टू द क्वेश्चन क्वेश्चन क्या था कि इज इट सफिशिएंट बट देन उसके अंदर क्वेश्चन क्या था इज ट्राइंगल एबीसी राइट एंगल डेट बी जिसके आंसर येस और नो में अगर मिले तो मेरा सोल्यूशन मुझे मिल रहा है ठीक है अपने को नो मिला ना नो इज यूनिक सो ये दोनों को मिला के अपन क्या करेंगे टिक या क्रॉस Tick. Which brings us to the last rule. Okay. Thank you, Lavina. Last rule is even no can be a unique answer to a question. क्या? ले ले. Lavina, mute करो बेटा. ठीक है इवन नो कैन बी अ यूनिक आंसर टू अ क्वेश्चन ये वाले क्वेश्चन कौन से टाइप के होते हैं इज दिस हैपनिंग ठीक है क्वेश्चंस ऑफ द टाइप इज दिस ट्रू समथिंग ठीक है ये वाले टाइप के क्वेश्चन में ठीक है और डज दिस हैपन ठीक है ऐसे वाले क्वेश्चन में इवन नो कैन बी अ यूनिक आंसर टू अ क्वेश्चन Alright. Okay, पहले मैं ये सारे रूल्स लोगों को लिखाता था उसके बाद मैंने वर्कबुक बनाई और वहां पर नो को कैपिटल एन स्मॉल ओ लिखा ये लोग जब खुद लिखते थे तो वो लोग ऐसे लिखते थे इवन नो कैन बी अ यूनिक आंसर टू अ क्वेश्चन और तीन महीने बाद मुझे पूछते थे सर इवन नंबर के बारे में आपने क्या लिखा है ठीक है तो ये नो मतलब नंबर नहीं है नो इज आंसर एन ओ गलत वाला नो ठीक है एवरीवन अंडरस्टूड दिस सबको समझा चैट में मेरे को लिख के भेजो यस और नो ठीक है सो दैट कंप्लीट्स ऑल द थ्योरी ऑफ दिस चैप्टर अभी इसके बाद अपना फटाफट प्रैक्टिस ही है ठीक है ये सबको समझा सो यस पे टिक नो पे टिक कांट से पे क्रॉस ठीक है यूनिक आंसर पे टिक More than one answers pe cross, inconsistent answer pe cross, indefinite answer pe cross. Okay, as long as we are getting an answer which is unique, we'll put a tick. Is everyone convinced on this? Okay, thank you. लेट्स मूव ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन ऑन मैथ्स इसके बाद में पांच क्वेश्चन एलआर के वो फटाफट हो जाएंगे मैथ्स का लास्ट क्वेश्चन है इस ट्राइंगल एबीसी राइट एंगल डेट बी साइड ए सी इज इक्वल टू बी सी एंगल बी ए सी इज 140 डिग्रीज चैट में अपना आंसर लिखो ए बी सी डी ई पिछले क्वेश्चन का आंसर अपना क्या आया पिछले क्वेश्चन का आंसर अपना दोनों मिला के अगर टिक था तो आंसर ऑप्शन वॉज सी ठीक है एट क्वेश्चन का आंसर बताओ हाँ ये कैप का कलर वैसे ब्लैक है
Okay, Palash says B, Bombay. Vanya B, Bombay. Ishika B, Bombay. Siddharth B, Bombay. Akash B, Bombay. Vanshita B, Bombay. Sujal says C, Chennai. Tina says D, Delhi. Okay, right team, mil rahi hai apne ko. Vedehi says D, Delhi. Sujal changed the answer to D, Delhi. Okay. Purna D, Ria D, Apeksha D. पहले सब B चल रहे थे, अब सब Delhi हो गए. सबका हृदय परिवर्तन हो गया. इशिका D. सिफत सेज डी, आकाश डी, पलाश ने भी चेंज किया आंसर ऑप्शन डी. ओके पलाश, हेल्प यू आउट विद दिस क्वेश्चन. तो पहले बी बोला था, बाद में डी बोला, ऐसा क्यों? सर आई मिस्ड आउट द फैक्ट दैट लाइक बी एंड ए विल बी इक्वल एंगल्स इन द फर्स्ट स्टेटमेंट, सो उसका मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू इज 45 डिग्रीज. व्हाई 45 डिग्रीज? AC is equal. इस ट्राइंगल ABC राइट एंगल टू BC. तीनों मिला के 180 होना चाहिए ना? हाँ. तो AC is equal to BC. AC is equal to possible क्योंकि अगर वो ठीक है. So let us say AC, ये AC है और ये BC. In fact, let me just try to make a right angle triangle. ठीक है, where B is 90 degrees. ठीक है. So let us say if this is BC, then AC ये हो जाएगा. ठीक है, अपन try करते कि 90 degrees हो. ठीक है, so AC is equal to BC. If AC is equal to BC, that means these two angles would be equal. इसमें अगर angle B 90 degree हो गया, तो ये वाला angle भी 90 degree होगा. होना पड़ेगा. तो ये वाला angle 0 degrees हो जाएगा. तो triangle का which is not possible. ठीक है, तो वो तो segment बन जाएगी ना. ये C होगा और यही A और यही B बन जाएगा. ठीक है जी. सो ट्राइंगल होने के लिए एक एंगल 0 डिग्री से ज्यादा होना ही चाहिए. तीनों एंगल 0 डिग्री से ज्यादा होने चाहिए. बट देन ये 45 डिग्री जो तू बोल रहा है ना, वो गलत है. यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू दैट वी कैन टेक इज 89.9999999 तक के भी जा सकते हैं, एज लॉन्ग एज सी इज एनी वैल्यू ओवर 0. तो इफ ए सी इज इक्वल टू बी सी, देन ट्राइंगल ए बी सी कैनॉट बी इन एनी पॉसिबिलिटी, कैनॉट बी अ राइट एंगल ट्राइंगल. यहाँ पे सवाल अगर ये पूछा होता व्हाट इज द मेजर ऑफ एंगल बी, तो अपन बोलते कि बस कुछ भी वैल्यू हो सकती है. मेजर ऑफ एंगल बी कैन बी एनी वैल्यू फ्रॉम 0 टू 90. ठीक है, बोथ एक्सक्लूसिव 0.00001 से लेके 89.9999 तक के कोई भी वैल्यू हो सकती है. बट इन्होंने क्या पूछा है, 90 डिग्री हो सकती है क्या? हाँ या ना? नो. आंसर इज नो. नो पे टिक या क्रॉस? टिक सर. टिक, वेरी गुड. सेकंड स्टेटमेंट, ठीक है, आई विल रीड द क्वेश्चन अगेन. इस ट्रायंगल एबीसी राइट एंगल डेट बी. सेकंड स्टेटमेंट इज मेजर एंगल बीएसी इज 140 डिग्रीज. तो अगर बीएसी 140 डिग्रीज है, ठीक है, सो लेट अस से ये बी है, ये ए है. इन फैक्ट लेट मी ट्राई टू मेक अ राइट एंगल ट्रायंगल. ये बी है, ये ए है, एंड सी इज 140 डिग्रीज. ठीक है, यहां पर अपने को 90 डिग्री चाहिए. ये 90 डिग्री है, कंबाइंड वैल्यू ऑफ मैक्सिमम 40 डिग्री. अगर ये 140 और ये 90 है, बराबर है, तो 230 यहीं पे हो गया ना. तो ये वाला एंगल -50 डिग्रीज होगा. मेजर ऑफ एंगल कैन नॉट बी नेगेटिव विद इन अ ट्रायंगल. बराबर, द सम ऑफ मेजर्स कैन बी ओनली 180 डिग्रीज. सो अगर 180 डिग्रीज है, तो एक भी अगर ऑब्ट्यूस एंगल आ गया, तो बाकी के दोनों अक्यूट ही होंगे, तो 90 डिग्री नहीं हो सकता. ठीक है, जिसका मतलब इफ मेजर एंगल बीएसी इज 140 डिग्रीज, द ट्रायंगल कैन नॉट बी अ राइट एंगल ट्रायंगल. मतलब यहां पर क्या आएगा? नो. नो पे टिक या क्रॉस? टिक, फिर से टिक. दोनों पे टिक है, तो कंबाइन करने की जरूरत नहीं है. आंसर ऑप्शन डी आ जाएगा. दिल्ली. गुड गुड. ठीक है, ये सबको समझा? यस और नो लिखो. Is everyone convinced the answer should be D? Okay. Interestingly, किसी ने मुझे question नहीं किया
कि सर आप तो अज्यूम करके चल रहे हो ना कि यहाँ पे 90 डिग्रीज है बी, ठीक है, जैसे पिछले क्वेश्चन में भी आपने अज्यूम किया, दो केसेस बनाए कि 90 हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, मतलब आपने अज्यूम किया ना, ठीक है. सो लेट्स कम बैक टू रूल नंबर 4. रूल नंबर 4 में बोला कि देन यू शुड नेवर मेक एन अजम्पशन. आई विल मॉडिफाई दैट स्टेटमेंट अ लिटिल बिट. द रूल इज नेवर मेक एन अजम्पशन, बट इफ यू हैव टू मेक एन अजम्पशन देन मेक श्योर यू कवर ऑल पॉसिबिलिटीज. ऑल पॉसिबिलिटीज मतलब क्या सर? मेजर एंगल बी आपने 90 लिया तो 89, 88, 87 ये सारी पॉसिबिलिटीज नहीं, क्वेश्चन की सारी पॉसिबिलिटीज, यस वाली पॉसिबिलिटी, नो वाली पॉसिबिलिटी सारी निकाल के देखो, ठीक है. तो 90 आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, नहीं भी आ सकता, मैं एक ही डायग्राम बनाऊंगा चलेगा, सारे सारे के सारे डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है. सो रूल नंबर 4 में द मॉडिफिकेशन टू दैट रूल इज, जहां पे आपने बोला है नेवर मेक एन अजम्पशन इन डेटा सफिशिएंसी, आई विल मेक अ मॉडिफिकेशन इफ एन अजम्पशन has to be made. Make sure you cover all possibilities. All possibilities. Or in some cases, all cases. Sare cases tum cover karo. So just make this addition in question number 4. Ideally, you should never make an assumption, but in questions where you have to make an assumption, make sure you cover all the possibilities. Done? So I believe you understood the theory of this question. ठीक है, ये वाले rules सबको समझ में आए होंगे, ठीक है. Now, based on this, अभी अगले पेज पे आपको वहां पर रीजनिंग के क्वेश्चंस दिखेंगे जिसमें हमने ये लगाया डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चंस बनाए, ठीक है. काफी इजी क्वेश्चंस है. लेट्स लुक एट दोस क्वेश्चंस वन बाय वन. एक एक मिनट टाइम दूंगा, ठीक है, एंड वील आंसर ऑल दोस क्वेश्चंस, ठीक है. देर आर 6 क्वेश्चंस, नॉट 5, देर आर 6 क्वेश्चंस. So let's try question number 9. Michael and Ralph started their journey from Mumbai to Pune. Did Michael reach Pune first? Statement 1 says Michael overtakes Ralph 2 times and Ralph overtakes Michael 2 times in the entire journey. Entire journey matlab Pune pahunchne ke baad unhone ye question banaya. Journey khatam ho gayi uske baad ye wala information mili. And second statement says Michael started first. Theek hai. Quickly चैट में मेरे को बताओ आंसर ऑप्शन ए बी सी डी ई क्या होगा. सी ऑप्शन, ओके. पलाश, सिद्धार्थ, आदित्य, कृष्णा, अपेक्षा, एवरीवन आंसर्ड सी. Okay, बाकी लोगों का आंसर क्या आ रहा है? इशिका सी,
ऋषभ सी, टीना सी, वानिया सी, यार सब लोग पार्टिसिपेट करो, अगर गलत होंगे ना तो ज्यादा सीखोगे, सही होंगे तो अच्छी बात है, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, बट गलत होंगे तो ज्यादा सीखोगे, देन यू विल रिमेम्बर कि तुमने ये गलती की थी और वो बात मैं जिंदगी में कभी रिपीट नहीं करोगे, ठीक है। पार्टिसिपेट अगर नहीं करोगे दैट्स द वर्स्ट थिंग दैट इज गोइंग टू हैपन, पार्टिसिपेट करोगे तो या तो राइट होगा या तो रॉन्ग होगा, देयर इज अ सिल्वर लाइनिंग टू बोथ, पार्टिसिपेट ही नहीं किया तो दैट्स द वर्स्ट थिंग, ठीक है। सो टीना, वानिया, इशिता, सुजल, एवरीवन गॉट सी, ऑलराइट गाइस, सी इज द करेक्ट आंसर, ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। माइकल ओवरटेक्स राल्फ टू टाइम्स एंड राल्फ ओवरटेक्स माइकल टू टाइम्स इन द एंटायर जर्नी, मतलब माइकल पुणे पहले पहुंचा क्या, देखो दैट नाउ दैट डिपेंड्स ऑन किसने पहले स्टार्ट किया, अगर आई एम टॉकिंग अबाउट ओनली स्टेटमेंट वन, ठीक है, अगर माइकल ने पहले चालू किया, ठीक है, तो पहले राल्फ उसको ओवरटेक करेगा, तो यहाँ पे राल्फ आ जाएगा, उसके बाद माइकल उसको ओवरटेक करेगा, राल्फ दो बार साथ में ओवरटेक नहीं कर सकता ना, सो राल्फ ओवरटेक करेगा, उसके बाद ओवरटेक करने के लिए माइकल को आगे होना चाहिए, तो इसका मतलब माइकल ओवरटेक करेगा तो माइकल यहाँ पे आ जाएगा, फिर राल्फ ओवरटेक करेगा, राल्फ का दूसरा बार ओवरटेक हो गया, ठीक है, तो राल्फ यहाँ पे आ जाएगा, और फिर माइकल ओवरटेक करेगा तो माइकल यहाँ पे आ जाएगा, सो डिड माइकल रीच पुणे फर्स्ट, यस इन दिस केस, अगर माइकल ने पहले चालू किया, अगर राल्फ पहले चालू करता है, ठीक है, तो सबसे पहले राल्फ ने पहले चालू किया, माइकल पीछे से आके उसको ओवरटेक करेगा, सो माइकल आगे आ गया, फिर राल्फ ओवरटेक करेगा, तो राल्फ आगे आ गया, फिर माइकल ओवरटेक करेगा, तो माइकल आगे आ गया, फिर राल्फ ओवरटेक करेगा, सो राल्फ आगे आ गया, सो डिड माइकल रीच पुणे फर्स्ट, नो, सो हमने अजम्पशन लिया, पहले में अजम्पशन लिया दैट माइकल स्टार्टेड फर्स्ट, दूसरे में अजम्पशन लिया दैट राल्फ स्टार्टेड फर्स्ट, वी कवर्ड बोथ द पॉसिबिलिटीज, ठीक है, वी कवर्ड ऑल द पॉसिबिलिटीज, ठीक है, यहां पर अपने को आंसर मिला यस, यहां पर अपने को आंसर मिला नो, ठीक है, तो सेम स्टेटमेंट पे अपने को यस भी मिल रहा है, नो भी मिल रहा है, मतलब कांट से, मतलब स्टेटमेंट वन पे क्रॉस, स्टेटमेंट टू, ठीक है, अभी सिर्फ क्वेश्चन और स्टेटमेंट नंबर टू पढ़ेंगे, माइकल एंड राल्फ स्टार्टेड देयर जर्नी फ्रॉम मुंबई टू पुणे, डिड माइकल रीच पुणे फर्स्ट, माइकल स्टार्टेड फर्स्ट, हाँ तो हो सकता है राल्फ ज्यादा फास्ट हो, तो राल्फ पहले पुणे पहुंचा, ठीक है, तो स्टेटमेंट टू अलोन से वी कैन नॉट कंक्लूसिवली से दैट माइकल रीच पुणे फर्स्ट और नॉट, ठीक है, तो यहाँ पे क्रॉस। अब दोनों स्टेटमेंट को जब अपन कंबाइन करेंगे तो वी विल डेफिनेटली गेट केस नंबर वन, सो वी विल गेट अ डेफिनेट आंसर यस, जिसका मतलब इट विल बी अ टिक, विच इज वाई द आंसर ऑप्शन विल बी सी। ये सबको समझा, राइट, लेट मी चेंज द लैंग्वेज ऑफ क्वेश्चन अ लिटिल बिट। माइकल एंड राल्फ स्टार्टेड देयर जर्नी फ्रॉम मुंबई टू पुणे, इफ आई से Who reached Pune first? पहले था did Michael reach Pune first? तो yes or no वाला question था। Who reached Pune first? अब answer क्या आएगा? चैट पे टाइप करो, अब आंसर क्या आएगा? Will the answer still be C या कुछ और होगा? वानिया से C, आदित्य से C, वंशिता, या वंशिता, वंशिता बेटा अनम्यूट करो। It was by mistake, sorry. No, that's okay. वंशिता, you answered the question as C. Why C? Because पहले जब हमने पहले वाला किया था तो उसके अंदर the question was did Michael reach first, so उसका answer था yes, no or can't say, but when the question is who reached Pune first, तो उसका answer क्या होता है? Michael या Ralph या can't say हो सकता है yes पर, so either it is Michael or it is Ralph, or it is Michael or Ralph, जिसको अपन कांड से बोल रहे हैं, और it is Michael and Ralph, सोच के देखो। ओवरटेक मतलब क्या? ओवरटेक मतलब कोई पीछे से आगे निकल गया, बराबर, लेकिन अगर वो पीछे से आगे नहीं निकला, बराबर पे पहुंचा और उसी वक्त पुणे आ गया, तो दोनों पुणे साथ में पहुंचे,
मतलब ओवरटेक नहीं हुआ है. सो इफ आई टेक दिस केस द फर्स्ट केस, तो माइकल ने पहले स्टार्ट किया, राल्फ ने ओवरटेक किया, फिर माइकल ने ओवरटेक किया, फिर राल्फ ने ओवरटेक किया, फिर माइकल ने ओवरटेक किया. अब राल्फ ओवरटेक जस्ट कर ही रहा था और पुणे आ गया, तो दोनों पुणे साथ में पहुंचे, हो सकता है. तो दोनों पुणे पहुंचने के बाद दोनों क्या बोलेंगे कि हाँ माइकल स्टार्टेड फर्स्ट, ये वाली इन्फॉर्मेशन सही है, हम दोनों ने एक दूसरे को दो दो बारी ओवरटेक किया, क्योंकि तीसरी बार जब राल्फ ओवरटेक करने वाला था उसके पहले पुणे आ गया, तो दो दो बारी ओवरटेक हुआ, मतलब विद द सेम सेट ऑफ इन्फॉर्मेशन. नाउ टेल मी हु रीच पुणे फर्स्ट. Both of them. And when both of them reach Pune together, ठीक है, जिसको dead heat कहते हैं. Dead heat में, अगर race में two people reach the finish line together, तो इसका मतलब क्या होता है? दोनों जीते या दोनों हारे या कोई भी नहीं जीता? कोई भी नहीं जीता. अच्छा, तो basically अगर दो लोगों ने race लगाया, ठीक है, और दोनों साथ में पहुंचे, तो वो race disqualify हो जाती है. हाँ, एक तरह से. नहीं ना बेटा, because... देखो डेड हीट मतलब बोथ विन. ठीक है. हमने स्पीड टाइम डिस्टेंस में इसके बारे में बात की है. डेड हीट इज इक्वल टू इज अ केस वेयर बोथ विन. ठीक है, ओके. सो यहां पर भी हु रीच पुणे फर्स्ट अगर क्वेश्चन होता तो आंसर वुड हैव बीन, इट कैन बी आइदर माइकल और इट कैन बी बोथ माइकल एंड राल्फ. राल्फ नहीं होगा, राल्फ अकेला नहीं होगा, बट देन स्टिल वी आर नॉट गेटिंग अ यूनिक आंसर. Which is why, अगर क्वेश्चन इस तरह का होता तो इसी का आंसर ई ऑप्शन होता. ये समझा? Because there are more than one answers possible. एक आंसर है माइकल ओनली, दूसरा आंसर है माइकल एंड राल्फ बोथ. ठीक है? Yes. ये समझा सबको? Everyone convinced why the answer option would have been E अगर क्वेश्चन का लैंग्वेज ऐसा होता तो? चैट में मेरे को लिख के बताओ, yes or no, are you convinced? मानसी, मानसी बेटा अनम्यूट करो. मानसी का आई थिंक इंटरनेट का प्रॉब्लम है, शी इज साइंड आउट ऑफ. ठीक है, ऑलराइट, नो प्रॉब्लम. ये समझा सबको? ओके, गुड. नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, 10th वन. ठीक है, 10th क्वेश्चन सेज व्हाट इज प्रथमेश रैंक फ्रॉम द टॉप इन अ क्लास ऑफ 40 स्टूडेंट्स. ठीक है, स्टेटमेंट वन कहता है देर आर 10 स्टूडेंट बिटवीन प्रथमेश एंड भोंदुमल, बिटवीन इन टर्म्स ऑफ रैंक ऑब्वियसली. ठीक है, बिटवीन मतलब दोनों वो लोग लाइन में नहीं खड़े, कंटेक्स्ट रैंक का ही चल रहा है. सो एंड सेकेंड स्टेटमेंट सेज भोंदुमल इज 20th फ्रॉम द टॉप. ठीक है, ट्राई दिस क्वेश्चन, आंसर ऑप्शन ए बी सी डी ई, चैट पे आंसर लिखो. सुजल सेज सी, पलाश सेज ई, वैदेही सेज ई. Sifat says E. Krishna says E. Aditya says E. Akash says E. Vanshita says E. Okay. रिया, हंसिका, पूर्णा सब लोग ई बोल रहे हैं. ओके, आकाश. यस सर, हेल्प मी आउट विद दिस क्वेश्चन प्लीज. ई क्यू, व्हाट इज प्रथमेश रैंक फ्रॉम द टॉप इन अ क्लास ऑफ 40 स्टूडेंट. स्टेटमेंट वन सेज देयर आर 10 स्टूडेंट्स बिटवीन प्रथमेश एंड भोंदुमल. सो प्रथमेश का रैंक पता चलेगा? नहीं, कंक्लूड नहीं कर सकते. मल्टीपल आंसर हो सकते हैं. ठीक है, सो स्टेटमेंट वन अलोन पे क्रॉस. What is Prathamesh rank from the top in a class of 40 student if Bhundumal is 20th from the top? यहाँ पे प्रथमेश की बात ही नहीं हो रही है. नहीं.
तो स्टेटमेंट टू पे भी क्रॉस. अब दोनों स्टेटमेंट को जब कंबाइन करेंगे, ठीक है, तो तुम बोल रहे हो आंसर ऑप्शन ई. ई क्यों? बिकॉज सी इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि अगर सेकंड क्वेश्चन सेकंड वाला स्टेटमेंट अपन इंक्लूड करेंगे then either Prathamesh उससे ऊपर होगा या नीचे होगा रैंक में. Very good, very good. ठीक है, there are ten students between Prathamesh and Bhundumal. ये नहीं बोला है that there are 10 students above Bhundumal. ठीक है, वो उसके ऊपर जो 10 students है वो उसके ऊपर भी हो सकते हैं, नीचे भी हो सकते हैं. So ये भी हो सकता है. So Akash, just help me out with this last thing. ये दोनों statements को मिला के Prathamesh का rank क्या क्या हो सकता है? Either he can be 10th or 30th. गड़बड़ की बेटा, 10th और 30th नहीं होगा, 9th और 31st होगा. Okay. So I'll take two cases. ठीक है, there are 10 students between Prathamesh and Bhundumal. So Prathamesh, उसके बाद there are 10 students, उसके बाद there is Bhundumal. And दूसरा case where there is Bhundumal, उसके बाद there are 10 students and then there is Prathamesh. ठीक है, अगर भोंदुमल 20th रैंक है तो यहां पर 10 रैंक और उसके बाद प्रथमेश होगा. सो प्रथमेश और भोंदुमल के बीच में 10 लोग होने चाहिए. ओके, यस, बराबर. सो प्रथमेश का रैंक हो जाएगा 9th. ठीक है, 9th और 20th के बीच में देयर आर 10 स्टूडेंट्स एक्सक्लूडिंग 9th एंड 20th रैंक. ठीक है, एंड यहां पर अगर भोंदुमल का रैंक 20th है तो 20th रैंक के बाद 10 रैंक तक पहुंच गए और उसके बाद प्रथमेश. So Prathamesh would be 31st rank. Yes. Understood this? ठीक है. So which is why अभी भी Prathamesh का rank can be 9th or 31st, which means अभी भी answer नहीं मिल रहा, so cross and hence we have marked the answer option as E. Let us say ये वाले question में अगर मैं बोलता, what is Prathamesh rank from the top in a class of 40 students की जगह, let us say ये 30 students होता. तो तुम में से ज्यादातर लोग यहाँ पे गड़बड़ कर देते, क्योंकि तुम अगर बोलते कि 10th और 30th तो तुम लोग ये दो स्टेटमेंट्स मिला के बोल देते E, जबकि अब आंसर होता C, क्योंकि 31st रैंक होने वाला है, 31st रैंक पॉसिबल नहीं है. ये समझो, ठीक है, ओके. व्हाट इफ आई से 30 स्टूडेंट्स बिटवीन देम एंड देर आर 10 स्टूडेंट्स की जगह आई से देर आर 28 स्टूडेंट्स बिटवीन प्रथमेश एंड बोंदू. 28 भी नहीं, हाँ ठीक है, तो अब आंसर क्या होता? E. क्यों? There are 28 students between Prathamesh and Bhundumal, जिसका मतलब Prathamesh और Bhundumal ये first और 30th rank. ठीक है, there are 30 students in the class, तो first and last rank. But कौन first है कौन last है ये नहीं पता. अब बोला Bhundumal is 20th from the top. अब ये डेटा तो इनकंसिस्टेंट हो जाएगा. बोंदुमल इज 20th, तो प्रथमेश उसके ऊपर 28 स्टूडेंट्स तो नहीं हो सकते, उसके नीचे भी नहीं हो सकते. ठीक है, तो यहाँ पे इनकंसिस्टेंट हो जाएगा, विच इज वाई हियर ऑल्सो द आंसर ऑप्शन वुड बी ई. एवरीवन अंडरस्टूड दिस? ठीक है, वैसे ये वाले क्वेश्चन का आंसर वैसे भी ई है. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. द नेक्स्ट क्वेश्चन सेज, how many Sundays are there in a particular month of a particular year? Particular मतलब मैंने already सोच के रखा, मैं एक month के बारे में सोच रहा हूँ, तुमको मैं नहीं बताऊंगा कौन सा month है, तुम मुझे बताओ उस महीने में Sundays कितने हैं, महीना मैंने सोच के रखा है. ठीक है, तुम पूछते हो सर और information चाहिए, तो मैं बोलता हूँ the month begins on a Monday. ठीक है, अब तुम बताओ उस month में कितने Sundays हैं. तुम बोलते हो सर दूसरा वाला इन्फॉर्मेशन दो, तो मैं बोलता हूँ द मंथ एंड्स ऑन अ वेडनेसडे. ठीक है, बेस्ड ऑन दिस टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर. ए बी सी डी ई. पलाश सेज डी, दिल्ली. ओके, आदित्य आल्सो सेज डी, सुजल सेज डी. बाकी लोग रिया सेज डी, दिल्ली.
Purna says D, Delhi. Rishabh says D, Delhi. Shika D. Sabka answer D aa raha hai. बाकी लोग प्लीज पार्टिसिपेट करो. टीना सेज डी दिल्ली. Krishna D, Delhi. Okay. All right. Let's say Ishika Jain. Vania says E. Okay. Ishika. Right. Vania. Vania, yes. Unmute karo beta. Sir. Vania, why E? Sir, because month konsai was specified nahi hai, so it can either have 30 days or 31 days. वैसे कोई भी month पे कितने days होते हैं? 30 या 31. बचपन में ये सब किया है? January, February, March, April, May, June. So how do you determine how many days are there? January में कितने होते हैं? 31. February में 28. हाँ. और 29. 28 भी हो सकता है, 29 भी हो सकता है, 31 भी हो सकता है. March में 31. So January 31, February 28 और 29, March 31, April 30. तो जो slack है, उसमें अपन 30 या February के केस में 28 या 29. ठीक है, जो tot है, ठीक है, जो ऊपर की तरफ है, उसमें 31. तो जनवरी 31, फरवरी 28 और 29, मार्च 31, अप्रैल 30, मई 31, जून 30, जुलाई 31, अगस्त वापस से 31, सितंबर 30, अक्टूबर 31, नवंबर 30, दिसंबर 31. ठीक है. सो वान्या, अ मंथ कैन हैव आइदर 28 डेज और 29 डेज और 30 डेज और 31 डेज. मैंने कौन सा मंथ बोल सोचा है, मैंने तुमको नहीं बताया. ठीक है, तो तुमको अगर वो नहीं पता तो तुम असम्पशन अगर लोगे तो सारे केसेस लेने पड़ेंगे. बराबर? यस. सो वी टेक ऑल द केसेस. इफ देयर आर 28 डेज और 29 डेज और 30 डेज और 31 डेज. ठीक है, 28 डेज में कितने वीक्स होते हैं? 4 वीक्स. बराबर? 29 डेज मतलब 4 वीक्स एंड 1 डे. 30 डेज मतलब 4 वीक्स एंड 2 डेज. एंड 31 डेज मतलब 4 वीक्स एंड 3 डेज. अगर 4 वीक्स है, अगर 28 डेज है, तो उसमें कितने संडे होंगे? वानिया 4. उसमें संडे भी 4, मंडे 4, ट्यूसडे 4, वेनसडे 4, 5. ठीक है, जो भी डे बोलोगे सारे डेज 4 बार ही आएंगे, तो उसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. लेकिन अगर 29 डेज है, 29 डेज है, तो संडेज कितने होंगे? 4 या 5, डिपेंडिंग ऑन. ये जो एक्स्ट्रा डे है वो संडे है तो 5, अदरवाइज देर आर 4 संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, ये सब 4-4 तो है. और जो एक्स्ट्रा डे जो भी है वो 5 हो जाएगा. ठीक है, 30 डेज अगर है तो संडेज कितने होंगे? 4 या 5 या 6 भी हो सकते हैं. दो एक्स्ट्रा डेज है. नहीं, वो दोनों एक्स्ट्रा डेज संडे हो सकते हैं. नहीं ना, वो दोनों एक्स्ट्रा डेज संडे नहीं हो सकते, क्योंकि दो एक्स्ट्रा डेज वो कंसेक्यूटिव होने चाहिए. तो या तो संडे मंडे, या तो मंडे ट्यूसडे, या तो ट्यूसडे वेडनेसडे. बराबर? अच्छा, 31 डेज अगर है तो संडेज कितने होंगे? 4 और 5. बराबर. सो अगर 28 डेज है तो वी कैन
वी कैन से द फोर संडेज है. अगर 29 डेज है तो 4 और 5, 30 डेज में 4 और 5, 31 डेज में 4 और 5. अब तक के मैंने ये इंफॉर्मेशन को यूज भी नहीं किया है, ठीक है, इतना तो मेरे को ऑलरेडी पता है. नाउ हेल्प मी विद दिस इंफॉर्मेशन. स्टेटमेंट वन, द मंथ बिगिंस ऑन अ मंडे, द मंथ बिगिंस ऑन अ मंडे, ठीक है वानिया. इफ द मंथ बिगिंस ऑन अ मंडे तो 28 डेज अगर है तो संडे कितने होंगे? फोर. ठीक है, स्टेटमेंट वन के हिसाब से देर वुड बी फोर संडेज. अगर 29 डेज है एंड द मंथ बिगिंस ऑन अ मंडे तो एक्स्ट्रा डे क्या होगा? संडे. एक्स्ट्रा डे कौन सा होगा? देखो बेटा, मंडे टू संडे पूरा वीक चलेगा. पहला डे मंडे, मंडे टू संडे, मंडे टू संडे, मंडे टू संडे, मंडे टू संडे, एंड एडिशनल ट्यूजडे नहीं, मंडे होगा. अगर फर्स्ट डे मंडे है तो मंडे टू संडे का एक वीक होगा, मंडे टू संडे का दूसरा वीक, मंडे टू संडे तीसरा वीक, मंडे टू संडे चौथा वीक, एक्स्ट्रा डे मंडे. तो मंडे पांच होंगे, संडे कितने होंगे? संडे अभी भी चार ही होंगे. ये समझो. ओके, अगर 30 डेज है एंड द मंथ स्टार्ट्स विद अ मंडे तो संडे कितने होंगे? फोर. चार ही होंगे, क्योंकि जो दो एक्स्ट्रा डेज है वो कौन से होंगे? मंडे ट्यूसडे. मंडे ट्यूसडे, वेरी गुड. अगर 31 डेज है तो 4 वीक्स प्लस 3 एक्स्ट्रा डेज, 3 एक्स्ट्रा डेज कौन से होंगे? मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे. मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे. तो संडे कितने होंगे? ठीक है, संडेज चार ही होंगे. यहां पर भी संडेज चार ही होंगे. सो इररिस्पेक्टिव ऑफ द केस वी हैव कवर्ड ऑल द पॉसिबिलिटीज. सारी पॉसिबिलिटीज में संडे कितने आ रहे हैं? फोर. तो टिक लगाओ या क्रॉस लगाओ स्टेटमेंट नंबर वन पे? टिक, बिकॉज वी आर गेटिंग अ यूनिक आंसर. बराबर. ओके, हेल्प मी आउट विद द सेकंड स्टेटमेंट. द मंथ एंड्स ऑन अ वेडनेसडे. इफ द मंथ एंड्स ऑन अ वेडनेसडे एंड इफ देयर आर 28 डेज इन दैट मंथ तो संडेज कितने होंगे? चार. इफ देयर आर 29 डेज तो एक्स्ट्रा डे कौन सा होगा? वेडनेसडे. ही एक्स्ट्रा डे होगा. सो वन वेडनेसडे. सो यहां पर वेडनेसडे टोटल 5 हो जाएंगे. संडेज कितने होंगे? संडेज 4 ही होंगे. बराबर. सो एक्स्ट्रा डे जो होगा वो वेडनेसडे होगा. अगर 30 डेज है और लास्ट डे वेडनेसडे है तो एक्स्ट्रा डेज कौन से होंगे? वेडनेसडे ट्यूजडे. तो संडे कितने होंगे? संडेज 4 ही होंगे. और अगर 4 वीक्स एंड 3 डेज, 31 डेज है एंड इफ द मंथ एंड्स ऑन अ वेडनेसडे तो जो 3 डेज एक्स्ट्रा है वो कौन से होंगे? मंडे ट्यूजडे वेडनेसडे. वेडनेसडे ट्यूजडे एंड मंडे. तो संडेज कितने होंगे? 4 ही होंगे. तो इररिस्पेक्टिव ऑफ द केस वी आर ऑलवेज गेटिंग संडेज एज 4. तो टिक होगा या क्रॉस होगा? तो वन पे भी टिक, टू पे भी टिक. तो आंसर ऑप्शन कौन सा होगा बेटा? डी. डेली. ये समझा सबको? इशिता ए ऑप्शन मार्क किया है, आदित्य ए ऑप्शन मार्क किया है. तुम लोगों को समझा? ठीक है, ये सबको समझा? यस और नो लिखो. किसी को कोई डाउट है तो अनम्यूट करके सीधा डाउट पूछो. Done. Note this down. Okay, next question, 12th question. I'll give you 30 seconds, not more than that. Gaurav Mukati. Gaurav? Yes, sir. Tu beta starting se tha ya beech mein se aaya?
सर बीच में से आया हूँ। कुछ समझ में आया तेरे को? हाँ सर अभी आखिरी वाला समझा। गौरव एक काम करना बेटा प्लीज, आज के सेशन का आई एम रिकॉर्डिंग दिस सेशन, ठीक है? I'll be posting the session on दीप्तो सर से एक बार कोऑर्डिनेट कर लेना। दीप्तो सर, दीप्तो सर है कि गए? उनका इंटरनेट का कनेक्शन बहुत स्लो रहता है यार। दीप्तो सर, हेलो। हाँ दीप्तो सर, हाँ सर गौरव से एक बार कोऑर्डिनेट कर लेना। हाँ हाँ गौरव मीटिंग के बाद बात कर लेंगे, ठीक है? Yes, तो अभी अटेंड नहीं करेगा तो भी चलेगा, डिस्कस कर लेंगे मीटिंग के बाद। ठीक है सर। वैसे गौरव तूने इतना लेट क्यों ज्वाइन किया बेटा? सर एक्चुअली मैं वो दूसरा मॉक दे रहा था तो फिर मेरे को ध्यान ही नहीं रहा था। ओके ठीक है, अगली बार से जो भी सेशन होंगे तो थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है? यस सर। ओके नो प्रॉब्लम, चलो। पलाश वैदेही आदित्य सब लोगों ने ई मार्क किया। दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन। वैदेही, वैदेही क्विकली टेल मी व्हाई ई? From statement one we cannot conclude because city C के बारे में बात ही नहीं हो रही है बराबर। And from statement two also we cannot conclude because we don't know about city A बराबर। And if we conclude if we combine both the statement so it's not necessary that city B lies between city A and C, so we can very good, very good, very good, correct. So everyone, what is the distance from city A to city C? ठीक है, सिटी ए टू सिटी बी इज 80, सो ए टू बी इज 80, बी टू सी इज 40, सो बी टू सी 40 इन विच डायरेक्शन? अब या तो बी टू सी 40 ऐसा है तो ए टू सी 120 हो जाएगा, लेकिन बी टू सी 40 इस डायरेक्शन में भी हो सकता है, सो इन दैट केस ए टू सी 80 माइनस 40 40 हो जाएगा। बी टू सी ऐसा भी हो सकता है, बी टू सी ऐसा भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है। 40 के रेडियस में सी कहीं पर भी आ सकता है, जिसकी वजह से ए टू सी ये भी हो सकता है डिस्टेंस, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है? सो मल्टीपल आंसर्स आर पॉसिबल। अच्छा यहां पर अगर साथ में हिंट में ऐसा दिया होता कि ए डैश बी डैश सी, इसका मतलब क्या होता है, ये नोटेशन का मतलब क्या होता है, दैट ए बी सी आर कोलिनियर इन दैट ऑर्डर, तो यहां पर आंसर अपना यूनिक होता, ठीक है? ए टू बी 80, बी टू सी 40, तो टोटल 120 होता। ये समझा सबको? सिंपल क्वेश्चन, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। लेट्स ट्राई द नेक्स्ट वन। इन विच डायरेक्शन इज महात्मा जी स्टैचू फेसिंग? Statement 1, the statue is towards the southern end of the city. Statement 2, the statue's shadow falls towards east at 6 o'clock in the evening. ठीक है? 13th question का answer बोलते जाओ। लेट्स बी क्विक, आखिरी दो क्वेश्चन है। ओके, इशिता सेज बी, वैदेही सेज ई, सिद्धार्थ सेज ई। आकाश सेज ई, ऋषभ ई, गौरव ई, आदित्य ई। ओके आई हैड वन, किसी ने तो बी बोला है। इशिता? यस सर। इशिता व्हाई बी?
सर पैलेस में स्टैचू इज टुवर्ड्स द साउदर्न एंड ऑफ द सिटी बराबर सो वी कांट टेल नाउ कौन से साइड फेस करा वी नो इट्स ऑन द साउदर्न एंड बट देन वी डोंट नो वेयर इट इज फेसिंग ठीक है ऐसा कुछ है क्या कि स्टैचू हमेशा सिटी की तरफ फेस करना चाहिए नहीं ना कैसे साउदर्न एंड में मतलब वो नॉर्थ की तरफ फेस कर रहा है ऐसा तो कुछ भी नहीं है अपने नागपुर में इतने सारे स्टैचूज अपन ने देखा है सो स्टेटमेंट वन से अपन कुछ नहीं बोल सकते ठीक है ऐसा कहीं भी नहीं दिया है कि बॉस द स्टैचू शुड फेस टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सिटी महात्मा जी तो बोल के कहते कि गांव की तरफ देखो बराबर ठीक है सो स्टेटमेंट वन से वी कैन नॉट डिटरमाइन द डायरेक्शन इन विच महात्मा जी इज फेसिंग हाँ इट्स अक्रॉस द क्रॉस व्हाट अबाउट स्टेटमेंट टू स्टेटमेंट में स्टैचू शैडो फॉल्स टुवर्ड्स ईस्ट इसका सन सेट्स ऑन द वेस्ट साइड तो शैडो ईस्ट में जाएगा बराबर डेफिनेट लाइक डेफिनेट आंसर है तो इसका मतलब स्टैचू कहां पे फेस कर रहा है फॉल इट्स फेसिंग टुवर्ड्स वेस्ट नहीं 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 हां इट्स फेसिंग टुवर्ड्स वेस्ट अच्छा मेरे को एक बात बता इशिता लेट अस से दिस इज यू ठीक है तुम इस डायरेक्शन में फेस कर रहे हो ठीक है द सन इज ओवर हियर तो तुम्हारा शैडो कहाँ पड़ेगा तुम्हारे आगे या पीछे मेरे आगे तो शैडो भी इसी तरफ पड़ेगा ठीक है अब तुम घूम जाती हो तुम सन की तरफ फेस करती हो ठीक है तभी मेरा शैडो पीछे रहेगा क्यों शैडो तुम्हारे साथ क्यों नहीं घूमेगा नहीं क्यों नहीं घूमेगा क्योंकि शैडो सन थोड़ी सन के ऊपर और मेरे ऊपर डिपेंड करता है मैं कहां पर फेस कर रहा हूं इट डजंट मैटर शाम को सन इज इन द वेस्ट इफ द सन इज इन द वेस्ट माय शैडो विल फॉल टुवर्ड्स ईस्ट इररिस्पेक्टिव ऑफ वेयरएवर आई एम फेसिंग अग्रीड यस सर तो तुम घूमते हो तो साथ साथ शैडो घूमता है क्या तुम्हारा नहीं ना नहीं द स्टैचू शैडो फॉल्स टुवर्ड्स ईस्ट एट 6 o'clock इन द इवनिंग दिस इज रिडंडेंट डेटा ये वो नहीं भी बताते तो भी हमको पता था कि शैडो ईस्ट में ही आता है महात्मा जी कहीं पर भी देखे शैडो ईस्ट में आता है यहां पर ऐसे अगर होता द स्टैचू शैडो फॉल्स टुवर्ड्स इट्स लेफ्ट ऐसा अगर होता तो हम लोग बोल सकते हैं स्टैचू के लेफ्ट में अगर पड़ रहा है और तो फिर स्टैचू के लेफ्ट में ईस्ट होगा तो हम लोग बता सकते हैं कि स्टैचू इज फेसिंग विच डायरेक्शन बराबर है इन दैट केस द स्टैचू वुड हैव बीन फेसिंग साउथ डायरेक्शन साउथ की तरफ तुम फेस करते हो तुम्हारे लेफ्ट में ईस्ट आता है ठीक है लेकिन यहां पर क्या बोला है द स्टैचू शैडो फॉल्स टुवर्ड्स इट्स ईस्ट वो तो हमको भी पता है हर कोई शैडो हर कोई स्टैचू का शैडो ईस्ट में ही होता है शाम को 6 बजे अग्रीड सो रिडंडेंट मतलब बड़ा वाला क्रॉस कोई काम का ही नहीं है इन दोनों को मिला के भी कुछ काम का नहीं है आंसर ऑप्शन ई होगा ठीक है समझा एवरीवन कन्विंस्ड यस और नो लिखो ओके चलो लास्ट क्वेश्चन है इसमें कोई गड़बड़ मत करना ठीक है चैट में इसका आंसर लिखते जाओ फटाफट इशिता हेल्प मी आउट अगेन बिकॉज यू आर द ऑड मैन आउट ओवर हियर ठीक है सब लोग ई बोल रहे हो तुम सी बोल रहे हो ठीक है इशिता यस सर ठीक है आई एम नॉट सेइंग यू आर राइट और रॉन्ग ठीक है जस्ट एक्सप्लेन मी व्हाई इज इट सी
How many rats were there in the backyard today morning? आज सुबह बरामदे में कितने चूहे थे? Since morning, each cat ate exactly one rat. Tick या cross? Cross. क्योंकि अपने को नहीं पता कि rats कितने थे, cats कितनी थी, कुछ भी नहीं पता. तो और बिल्ली ने एक चूहा खाया तो उससे अपने को क्या पता चलेगा? बराबर. How many rats were there in the backyard today morning? Second statement, there have been exactly 18 cats in the backyard today since morning. तो cat के बारे में information हुई, rat के बारे में तो नहीं चाहिए. Cat के बारे में नहीं दिया, तो cross है. So cross. अब दोनों को जब कंबाइन करेंगे तो दोनों को कंबाइन करने पे अगर टिक आया तो सी ऑप्शन, दोनों को कंबाइन करने पे अगर क्रॉस आया तो ई ऑप्शन. बराबर. अब दोनों को कंबाइन करेंगे, ठीक है. हाउ मेनी रैट्स वर देयर इन द बैकयार्ड टुडे मॉर्निंग? सिंस मॉर्निंग ईच कैट एट एग्जैक्टली वन रैट एंड देयर हैव बीन एग्जैक्टली 18 कैट्स इन द बैकयार्ड टुडे सिंस मॉर्निंग. ठीक है, तो दोनों कंबाइन करके अपने क्या मिलेगा? हाउ मेनी रैट्स वर देयर? 18. क्यों 18? क्योंकि ईच कैट एट वन रैट. बराबर. एंड देयर वर 18 कैट्स. यस सर. एक ने एक खाया तो 18 रैट होने चाहिए. अच्छा, ये कहीं पे लिखा है क्या कि चूहे खत्म हो गए? नहीं. ठीक है, तो देयर वर 18 कैट्स, ईच कैट एट वन रैट. सबका पेट भर गया, उसके बाद चूहे उनके आसपास से जा रहे हैं. उन्होंने बोला आज नहीं खाना, आज मंगलवार है, व्हाटएवर. ठीक है, सो इससे अपने को एक ही चीज पता चलेगी, दैट द नंबर ऑफ रैट्स वर एटलीस्ट 18. ये समझा? ओ ठीक है. यहां पर ये नहीं बोला कि रैट्स खत्म हो गए, यहां पर ये बोला है कि हर बिल्ली ने एक चूहा खाया. ठीक है, 18 बिल्ली थी मतलब 18 चूहे तो थे, उसके बाद और भी चूहे हो सकते हैं. समझा? विच इज वाई दोनों मिला के भी क्रॉस. आंसर ऑप्शन ई. डन? यस सर. कन्विंस्ड? Yes, sir. बाकी लोग तो वैसे भी ई लिख रहे थे, तो I think they are also convinced. Alright, guys, I believe ये वाला chapter तुमको, ये वाला जो topic है या ये वाला type of question है, उसपे तुमको काफी clarity मिली है. Everyone, chat में मेरे को जरा लिख के बताओ कि इस ऐसे वाले questions इसके बाद से solve कर पाओगे कोई भी concept पे. Alright, good. Okay. अच्छा, ये समझा, ये वाला टॉपिक इतना कंफ्यूज, मतलब लोगों का एक्यूरेसी क्यों कम होता है? तुमको अगर क्वेश्चन इसके रूल्स अगर तुमको थोड़ा ध्यान में रहेंगे ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा. ठीक है, और रूल्स ऐसे याद रखने की जरूरत नहीं, सब कॉमन सेंस है. ठीक है, ओके, ऑलराइट. सो थैंक यू एवरीवन फॉर ऑल योर पेशेंस.